أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة عليها ملائكة غلاظ شداد لا يعصون الله إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار قال الله تبارك وتعالى يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة میرے محترم دینی بھائیوں اور قابل احترام ماں اور بہنوں ایک بہت ہی مبارک مجلس میں آج ہم یہاں جمع ہیں اور بہت ہی اہم اور عظیم الشان عنوان ہے اور آج کا یہ جو پروگرام یہاں پر منعقد کیا گیا ہے بہت ہی مبارکباد کے حقدار ہیں وہ لوگ جنہوں نے اس کا اہتمام کیا ہے اور یہ کوشش ہے جس کے ذریعے سے والدین اور اساتذہ کو اس چیز کی فکر دلائی جائے کہ اولاد یا طلبۃ العلم کی تربیت کتنی ضروری ہے اور اس تربیت کا اہتمام کیسے کرنا چاہیے کن اصولوں کو ذہن میں رکھنا چاہیے دنیا اور آخرت میں اس کے کیا فوائد ہیں بچوں میں بگاڑ کیسے پیدا ہوتا ہے اس کی اصلاح کیسے ہونی چاہیے ایک بہت بڑا موضوع ہے ہر گھر میں بچے ہوتے ہیں اور نکاح کے بعد عموماً انسان کو اولاد ہوتی ہے اللہ تعالیٰ نے نظام بنایا ہے اللہ جس کو چاہتا ہے اولاد دیتا ہے جس کو چاہتا ہے بیٹے دیتا ہے جس کو چاہتا ہے بیٹیاں عطا فرماتا ہے کسی کو دونوں دیتا ہے کسی کو دونوں نہیں دیتا ہے لیکن عام انسانیت کا ہمیشہ سے معاملہ یہ رہا ہے کہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے اولاد پاتی ہے لیکن اولاد کا پانا جہاں ایک نعمت ہے وہیں ایک ذمہ داری بھی ہے اور اس ذمہ داری کے سلسلے میں آخرت میں اللہ کے ہاں پوچھ بھی ہونے والی ہے اللہ تعالیٰ نے قرآن کریم میں فرمایا یا ایھا الذین آمنوا قوا انفسکم واہلیکم نارا اے ایمان والو بچاؤ اپنے آپ کو اور اپنے گھر والوں کو ایک ایسی آگ سے جس کا ایندھن انسان اور پتھر ہیں اللہ تعالیٰ نے انسان کو اس بات کا حکم دیا ایمان والوں کو اس بات کا حکم دیا کہ وہ اپنے گھر والوں کو جہنم کی آگ سے بچائیں جہنم کی آگ سے کیسے بچائیں کیونکہ جہنم کی آگ آج ہمارے سامنے موجود نہیں ہے لیکن ذرا غور کریں کہ اگر دنیا میں دنیوی آگ اگر کسی کے گھر کو لگ جائے تو وہ کبھی بے فکر نہیں ہوتا ہے ایک آدمی آفس میں ہو دکان میں ہو مسجد میں ہو اگر اس کو خبر ملے کہ آپ کا گھر جل رہا ہے وہ آدمی دوڑا دوڑا اپنے گھر کو جائے گا سارے کام سب کچھ چھوڑ کے جائے گا اور سب سے پہلے اس بات کی فکر کرے گا کہ اس کے گھر کی آگ بجھے کیونکہ وہ اپنے گھر والوں سے محبت کرتا ہے اپنی جان گھر والوں کی جان کی اور اپنے سارے ساز و سامان کی اس کو قدر ہے بلکہ بعض اوقات وہ گھر جلنے دیتا ہے لیکن گھر والوں کو بچا لیتا ہے دنیا کی آگ سے بچانا اگر اہم ہے جو ختم ہونے والی ہے جس کی شدت کم ہے تو جہنم کی آخرت کی آگ سے بچانا زیادہ ضروری ہے اس لیے کہ اس کی آگ ختم ہونے والی نہیں ہے اور وہ آگ دنیا کے مقابلے میں بہت زیادہ سخت ہے لیکن سوال یہ ہے کہ ایک آدمی اپنی اولاد کو اپنے گھر والوں کو اپنے بیوی بچوں کو جہنم کی آگ سے کیسے بچائے اس لیے کہ آگ تو اب ہمارے سامنے موجود نہیں ہے تو جواب یہ ہے کہ اس آگ میں جانے والی چیزیں اس آگ میں لے جانے والی جو اسباب ہیں ان اسباب سے انسان اپنے گھر والوں کو بچائے تو یہی ان کو جہنم کی آگ سے بچانا ہے
आपने घरों में देखा होगा कि छोटे जो बच्चे होते हैं दरवाजे में एक आड़ लगा देते हैं। क्यों? इसलिए कि ये आड़ है, अगर ये बच्चा दरवाजे के बाहर निकल गया, हो सकता है बाहर किसी गाड़ी से टकरा जाए, बाहर से अचानक कोई गाड़ी चली जाए और उसके साथ में एक्सीडेंट हो जाए, तो वालिदैन ये करते हैं कि बच्चे के लिए एक लकड़ी का एक रुकावट डाल देते हैं ताकि बच्चा बाहर नहीं जा सके। अंजाम से बचाने के लिए असबाब इख्तियार किए जाते हैं। यही बात अल्लाह ताला ने यहाँ पर कही है कि जहन्नम अंजाम है, उस बुरे अंजाम से बचाने के लिए कुछ असबाब इख्तियार करने चाहिए। और ये क्या है, इस सिलसिले में अली इब्न तालिब अबी तालिब रदी अल्लाह तआला की एक हदीस हमको मिलती है, एक रिवायत है जिसको इमाम हाकिम ने रिवायत किया है। अन अली इब्न अबी तालिब رضي الله عنه في قوله عز وجل قو أنفسكم وأهليكم نارا علي بن أبي طالب رضي الله تعالى عنه اللہ تعالیٰ کے اس فرمان کہ بچاؤ اپنے آپ کو اور اپنے گھر والوں کو جہنم کی آگ سے، اس سلسلے میں کہتے ہیں کہ علموا أنفسكم وأهليكم الخير، تم اپنے آپ کو اور اپنے گھر والوں کو جہنم کی آگ سے بچاؤ گی تو کیسے بچاؤ گے، ان کو خیر کی تعلیم دو۔ एक इंसान जहन्नम में जाता है गुनाहों की वजह से, और गुनाह होते हैं जहालत की वजह से, ख्वाहिशात की वजह से। ख्वाहिशात की इसलाह के लिए भी इल्म चाहिए और जहालत से बचने के लिए भी इल्म चाहिए। लिहाजा अगर बच्चों को, घर वालों को खैर की तालीम दी जाए, उनको अच्छाइयाँ सिखाई जाएँ शुरुआत ही से, अगर घर की बुनियाद ही खैर पर हो और घर में खैर की तालीम का निज़ाम हो, दीन सिखाने का निज़ाम हो, तो गुनाहों से बचना आसान हो जाएगा। और जब गुनाहों से बचना आसान हो जाएगा तो फिर जहन्नम से हिफाजत अपने आप हो जाएगी। इस एतबार से जहन्नम से बचने के लिए खैर सिखाना ये सबब के दर्जे में है। अगर आपने ये सही ढंग से कर लिया तो जिस चीज़ से आप डर रहे हो वो उस चीज़ से बचना आसान हो जाएगा। आज दुनिया में आप देखिए, माँ बाप सोचते हैं कि अगर हमारा बच्चा आज पढ़ लिख के कुछ नहीं किया, उसने स्कूल नहीं गया, तो क्या होगा, कल उसको जॉब नहीं मिलेगा, जॉब नहीं मिला तो कंगाल रहेगा, उसके पास दुनिया नहीं आएगी, वो मोहताज हो जाएगा, वो फ़कीर बन जाएगा। उस फ़कीरी के डर से जो 20-25 साल के बाद का डर है, आज ही से वो फ़िक्र करते हैं और नर्सरी और उसके बाद न जाने कौन सी क्लासेस से होता होता 10वीं, फिर 15वीं और न जाने कितनी पढ़ता है, उसके बाद में जाकर वो कुछ बनता है, कभी कुछ मिलता है कभी नहीं भी मिलता है। लेकिन आदमी 15-20 साल बाद की चीज़ से डर के आज से शुरुआत करता है। क़यामत और जहन्नम से के डर से आदमी को चाहिए कि वो आज ही शुरुआत करे, इसलिए कि वो मसला ज़्यादा बड़ा मसला है। बहरहाल इस चीज़ से बात मालूम होती है इस रिवायत से कि जहन्नम से बचने के लिए खैर की तालीम ज़रूरी है। अगर अपने आप को और अपने घर वालों को जहन्नम से बचाना है तो उसके लिए हमको घर वालों को खैर की तालीम देनी पड़ेगी। इस सिलसिले में औलाद की तरबियत की अहमियत क्या है, क्यों हमको औलाद की तरबियत करना ज़रूरी है, इस सिलसिले में सबसे पहली बात यह है कि वालिदैन की तरबियत का औलाद के दीन पर असर पड़ता है। हर बच्चा फितरत पर पैदा होता है, वो पाक साफ़ होता है, उसके कोई गुनाह नहीं होते हैं। बाद में जब तरबियत उसको गलत मिलती है तो उसमें बिगाड़ पैदा होता है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कुल इंसान तलिदहु उम्मुहु अलल फितरा, हर इंसान को उसकी माँ फितरत पर, दीन पर, दीन हक पर जन्म देती है, इस्लाम पर जन्म देती है। वह अबवाहु बाद युहविदान ही व युनसरान ही व युमजसान ही, लेकिन बाद में माँ बाप उसको या तो यहूदी बना देते हैं, या तो ईसाई बना देते हैं, या फिर आग को पूजने वाला मजूसी बना देते हैं। फ़इन काना मुस्लिमैन फ़मुस्लिम, हाँ अगर माँ बाप दोनों के दोनों मुसलमान हों तो बच्चा भी मुसलमान होता है। इस हदीस को इमाम अल-बुखारी मुस्लिम दोनों ने रिवायत किया है। इस हदीस से बात मालूम ये होती है कि पैदा होने वाला बच्चा एक कोरे कागज़ की तरह होता है, उसमें मानने और कबूल करने का पूरा मिजाज होता है। अब माँ बाप अगर सही हों और सही चीज़ उसको दें, वो उसको मान लेता है और सही बन जाता है। अगर माँ बाप उसको गलत चीज़ दें और बिगाड़ दें तो उसकी ज़िंदगी में बिगाड़ पैदा होता है। इसलिए कि बच्चे में मानने की इस्तेदाद पूरी तरह से मौजूद होती है। आप कुछ भी सिखा दें बच्चे को, बहुत सारे माँ बाप बहुत सारी गलत बातें सिखा देते हैं, बच्चा सीख लेता है, कोई क्वेश्चन नहीं करता है, क्योंकि बच्चे को अल्लाह ने पैदा ऐसा किया है
कि अपनी ज़िंदगी के बिल्कुल इब्तदाई मरहले में, एकदम पहले फेस में, वो सारी चीज़ों को अपने आप खुद ही ग्रास्प कर लेता है, उसको ग्रास्प कर लेता है, वो क्वेश्चन नहीं करता ऐसा क्यों। एक वक्त के बाद वो सवाल करना शुरू करता है कि ऐसा क्यों है, ये गलत है, ये सही है। उसके अंदर जजमेंट की उस वक्त इस्तेदाद नहीं होती है, वो बस मानने वाला होता है, और इसी का नाम इस्लाम है, मान लेना। अब अगर माँ बाप दीनदार हों, वो सही चीज़ बताते चले जाएंगे, बच्चा मानेगा। और माँ बाप अगर दीनदार ना हों, वो गलत चीज़ बच्चे को देंगे और बच्चा वो गलत चीज़ ले लेगा। लिहाजा माँ बाप का औलाद के ऊपर बहुत बड़ा असर होता है, वो पहले मुअल्लिम उसके होते हैं। दूसरी चीज़, क़ियामत के दिन वालिदैन से बच्चों के सिलसिले में सवाल होने वाला है, इसलिए भी इस मौजू की अहमियत बढ़ जाती है। बच्चों की तरबियत की जिम्मेदारी वालिदैन पर है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, अर्रजुलु राइन अला अहली बैतिही, आदमी अपने घर वालों पर सरपरस्त है, निगरान है। राइन चरवाहे को कहते हैं, चरवाहे से, एक चरवाहा है, अगर मालिक ने उसको बकरियाँ दी हैं, अब लेके गया चराने के लिए उसको, अब उसके बाद अगर एक बकरी उसमें से गायब हो जाती है तो मालिक उससे पूछेगा ये कहाँ गई, और अगर जवाब उसके पास ना हो, ज़ाया उसने कर दिया, उसको सज़ा मिलेगी। इंसान की मिसाल इसी तरह से है, औलाद के सिलसिले में, घर वालों के सिलसिले में, वो चरवाहे की तरह है, और उसकी जो रईयत है, उसके जो सबॉर्डिनेट्स हैं, उनके बारे में उससे पूछा जाएगा। कौन पूछने वाला है? अल्लाह पूछने वाला है, और अल्लाह के लिए जवाब तैयार रखना ज़रूरी है, क्योंकि अल्लाह के सामने झूठ बोल के काम बनने वाला नहीं है। तो जिसने ज़िम्मेदारी नहीं निभाई वो पकड़ा जाएगा। आप फरमाते हैं, अर्रजुलु राइन अला अहली बैतिही, आदमी अपने घर वालों पर निगरान हैं, सरपरस्त है। वल मरअतु राइयतुन अला बैति ज़ौजिहा व वलदिही, और इसी तरह से औरत भी अपने शोहर के घर और उसकी औलाद पर निगरान हैं। फकुल्लुकुम राइन व कुल्लुकुम मसूलुन अन राइयतिही, लिहाजा तुम में से हर एक सरपरस्त है, और उससे उसके मातहतों के बारे में पूछा जाएगा। इससे ये बात मालूम हुई, एक बहुत अहम बात यहाँ मालूम होती है, वो ये कि सिर्फ मर्द की ज़िम्मेदारी नहीं है, और इसी तरह से सिर्फ औरत की ज़िम्मेदारी नहीं है। हमारे माशरे में ये समझा जाता, कुछ लोग समझते हैं बाप की ज़िम्मेदारी है, कुछ लोग समझते हैं माँ की ज़िम्मेदारी है। यहाँ हदीस बता रही है कि बाप की भी ज़िम्मेदारी है और माँ की भी, लेकिन चूँकि बच्चा माँ के पास ज़्यादा रहता है, और बाप बाहर भाग दौड़ में लगा रहता है, तिजारत के एतबार से, बिज़नेस के एतबार से, जॉब के एतबार से, लिहाजा असल ज़िम्मेदार माँ है, क्योंकि बच्चा वैसे भी माँ से चिमटा रहता है अपनी हाजत के एतबार से, और वही उसकी तरबियत का भी ज़माना होता है। और फिर बाप इस एतबार से ज़िम्मेदार है कि वो माँ की भी निगरानी करें कि वाकई बच्चे की तरबियत हो रही कि नहीं, और फिर ख़ुद भी जहाँ इस्लाह की ज़रूरत हो वहाँ ख़ुद भी दखल दे के इस्लाह करें। तो इस एतबार से माँ और बाप दोनों भी बच्चे की तरबियत के ज़िम्मेदार हैं, और क़ियामत के दिन दोनों से पूछ होने वाली है, इसलिए भी ज़रूरी हो जाता है कि हम बच्चों की तरबियत की फ़िक्र करें। इसी तरह से इस सिलसिले में तीसरी चीज़ यह है कि एक आदमी जब मर जाता है तो उसकी मौत के बाद उसके आमाल का सिलसिला ख़त्म हो जाता है, लेकिन अगर कोई इंसान ये चाहता है कि उसके मरने के बाद भी उसको सवाब मिलता रहे और उसके मकाम को बुलंदी मिले आखिरत में अल्लाह के यहाँ, तो उसको चाहिए कि अपने बाद वो नेक औलाद छोड़े। और नेक औलाद छोड़ने का मतलब ये नहीं कि कोई बटन आप दबा दें कि औलाद नेक हो जाती है, कि जैसे हम यहाँ पर अंधेरा उजाला बटन दबा के करते हैं, ज़िंदगी में अंधेरा और उजाला इस तरह से नहीं होता है। अंधेरे से उजाले में लाने के लिए बहुत मेहनत करनी पड़ती है, कोशिश करनी पड़ती है। तो औलाद को बनाने के लिए जैसे पेड़ के ऊपर मेहनत करनी पड़ती है, बराबर पानी डालना उसको और उसकी निगरानी करना, बकरी से बचाना, सब कुछ ध्यान देना पड़ता है, तब जाके पेड़ पेड़ बनता है, पौधे से आग बन बीज से लेके वो पेड़ तक जाता है। इसी तरह से औलाद के सिलसिले में भी आपको निगरानी करना चाहिए। यहाँ पर अगर नेक औलाद इंसान अपने बाद छोड़ जाए तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस बारे में क्या कहते हैं, आइए देखते हैं। आप फरमाते हैं, इदा मातल इंसान इनक़ता अन्हु अमलुहु इल्ला मिन सलासा, कि जब इंसान मर जाता है तो उसके आमाल का सिलसिला ख़त्म हो जाता है, मुनक़ते हो जाता है, सिवाय तीन चीज़ों के। इल्ला मिन सदक़तिन जारिया, सिवाय सदक़े जारिया के, यानी ऐसा सदक़ा जो आदमी के बाद बाकी रहे, मिसाल के तौर पर कुआँ खुदवा दिया, पेड़ लगवा दिया, या कुछ और चीज़ ऐसी छोड़ दी कि उससे लोग फ़ायदा उठाते रहें, आदमी मर जाए लेकिन उसका सदक़े वाली चीज़ बाकी रहे, इसका सवाब मरने के बाद भी मिलता है। औ इल्म युन्तफ़ बिही, या फिर अपने बाद ऐसा इल्म छोड़ जाए जिसका फ़ायदा
दूसरों को होता रहे, चाहे वो दुनिया का इल्म हो चाहे वो दीन का इल्म हो। अगर ऐसा इल्म छोड़ जाता है जिससे फ़ायदा लोगों को होता है तो ये भी सवाब की चीज़ है। जितने लोग उस इल्म से फ़ायदा उठा के अमल करेंगे या अपनी इस्लाह करेंगे, जो भी फ़ायदा उनको होगा उसका सवाब इसको मिलता रहेगा। अव्वल दिन सालिहिन यदऊ लहू, या अपने बाद नेक औलाद छोड़ जाए जो उसके लिए दुआ करती रहे। जाहिर बात है यहाँ पर नेक की कैद इस एतबार से है, यहाँ नेक क्यों, यहाँ ये क्यों नहीं कहा गया कि अपने बाद औलाद छोड़ जाए जो दुआ करें। वजह उसकी ये है दो एतबार से, एक तो ये कि नेक औलाद ही वाकई वालदैन का हक जानती है और उनके मरने के बाद उनके लिए खैर की दुआ करती है। अगर दुनियादार किस्म की औलाद हो तो वालदैन की शिकायत बाद में करेगी, अगर उन्होंने जायदाद पीछे नहीं छोड़ी तो कहेंगे काश कि वो जायदाद कुछ छोड़ जाते तो हमारा काम तो बनता, तो बजाय उनका शुक्र करने की शिकायत करेंगे, बजाय दुआ देने के उनके लिए कोसने वाले बनेंगे। दूसरी ये कि अगर वो दीनदार नहीं है और हलाल और हराम की तमीज़ इंसान नहीं करता है, ख़ुद उसकी दुआ कबूल नहीं होगी तो दूसरों के बारे में वो क्या दुआ करेगा, वो ख़ुद अल्लाह के यहाँ मकबूल नहीं है। तो इस एतबार से अपने बाद अगर आदमी नेक औलाद छोड़ जाए उसकी दुआ अल्लाह के यहाँ मकबूल होती है औलाद की नेक होने की वजह से, और नेक होने की वजह से वो वालदैन का हक भी जानेगी, ऐसी औलाद वालदैन के लिए दुआ करेगी। तो इस हदीस से, इस हदीस को इमाम मुस्लिम ने रिवायत किया है, इस हदीस से मालूम होता है कि नेक औलाद पीछे छोड़ जाना इंसान की कामयाबी के असबाब में से एक सबब है। चौथी चीज़ इस सिलसिले में बेटियों की परवरिश के सिलसिले में है कि न सिर्फ बेटा बल्कि बेटी, बजाय बेटे के बेटी खुद जन्नत में जाने का इंसान के लिए सबब है और जहन्नम से बचाव का सबब है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सहाबी हैं हज़रत जाबिर इब्न अब्दुल्लाह रज़ी अल्लाह तआला फरमाते हैं कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मन कान लहु थलाथु बनातिन, जिसकी तीन बेटियाँ हों, युवियहुन्न व यकफीहुन्न व यरहमहुन्न, तीन चीज़ें बताईं, एक अपनी बच्चियों को अपने पास संभाल के रखे, हिफाजत से रखे, पनाह देकर उनको हिफाजत के साथ अपने पास रखे, युवियहुन्न, उनको आसरा दे, उनको पनाह दे, उनको संभाले, उनकी हिफाजत करे, वयकफीहुन्न, और उनकी ज़रूरियात की किफ़ायत करे, जो उनकी नेसेसिटीज़ हैं, जो रिक्वायरमेंट्स उनकी हैं, जो ज़रूरियात उनकी हैं वो पूरी करे, खाना पीना लिबास इल्म वगैरह सारी चीज़ें, वयरहमहुन्न, और उनके साथ रहम का सलूक करे, डांट डपट झिड़कना नफ़रत और उसके बारे में कोसना, कैसे बेटी पैदा हो मैं तो बेटा चाहता था, नहीं बल्कि बेटी के साथ रहम का सलूक करे, उसके साथ मोहब्बत का सलूक करे। फ़कद वजबत लहुल जन्नत अलबत्त, आपने फरमाया उसके लिए यकीनन यकीनन जन्नत लाजिम हो गई, वो जन्नत में जाकर रहेगा। कौन आदमी? जो तीन बच्चियों को संभाले। आज तो तीन बेटियां किसी की हो जाएं तो वो क्या रहम करेगा, उन पर सब उस पर रहम करने लग जाते हैं, जिसको भी मिलेंगे मुलाकात हुई, भाई आप कैसे हैं, खैरियत है, बच्चे आपको हैं? हाँ हैं, बच्चे हैं। कितने बच्चे हैं? तीन बच्चे हैं। लड़के हैं कि लड़की? तीनों लड़कियां हैं। तीनों लड़कियां? तो सुनने वाला जो है वो घबरा जाता है, हुआ इसको है तीन लड़कियां, लेकिन वो घबरा जाता है और उसका चेहरा थोड़ा सा उतर जाता है, कहता अच्छा तीन बेटियां तुमको, जन्नत मिल गई तुम्हें। वो जन्नत इस एतबार से नहीं कहता है कि बच्चियों की परवरिश से उसको जन्नत मिलेगी, उस एतबार से कहता है कि ये बहुत ही सब्र का मामला है। क्यों? उसकी निगाह में दहेज होता है, उसकी निगाह में वो खर्च होता है जो शादी का खर्च है, निकाह का खर्च है। तो हदीस में ये बात हमको मिलती है कि तीन बेटियों को सही तौर से कोई आदमी पाल पोस के बड़ा करता है और उनके साथ अच्छा सलूक करता है तो उसके लिए यकीनन जन्नत लाजिम हो जाती है। फ़क़ाल रजुल मिन बादिल क़ौम, लोगों में से एक शख्स ने पूछा, वह सिनतैन या रसूल अल्लाह, अल्लाह के रसूल दो हो तो, तीन के लिए तो आपने बता दिया लेकिन अगर किसी को तीन बेटियां नहीं हैं लेकिन दो बेटियां उसकी हैं, क्या उसके लिए भी ये फजीलत है, क्या उसके लिए भी जन्नत वाजिब हो जाती है अगर वो ये सुलूक उनके साथ करें? काला व सिनतैन, आपने फरमाया कि हाँ दो भी, यानी दो बच्चियां भी किसी के यहाँ हैं और वो उनके साथ इन तीन चीज़ों का अहतमाम करता है तो उसके लिए भी जन्नत लाजिम हो जाती है। इस एतबार से मालूम होता है कि औलाद की अच्छी तरबियत, औलाद की अच्छी तरबियत, उनको संभालना, उनका ख्याल रखना जन्नत का सबब है। इसी तरह से एक आदमी अगर ख़ुद बाज़ औक़ात उसके आमाल इतने अच्छे ना हों, अगर अपने बाद नेक औलाद छोड़ जाए तो इसकी कमियों की भरपाई औलाद के ज़रिए से होती है,
और अगर वाकई वो नेक है, जैसे औलाद इस्तिग़फ़ार करेगी तो बहुत बड़ी बात है, उसके लिए मग़फ़िरत होगी, लेकिन अगर फ़ी नफ़्सिही ही वो ख़ुद भी नेक है और उसके बाद उसकी औलाद उसके लिए मग़फ़िरत की दुआ करती है, तो ये उसके ख़ुद के अमल से और ज़्यादा मरातिब दिलाने का ज़रिया बनता है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, इन अल्लाह अज़्ज़ा व जल लयरफ़ऊ दरजत लिल अब्द सालिह फिल जन्नत, अल्लाह ताला एक नेक बंदे का दर्जा जन्नत में और भी ऊँचा कर देगा, उसका दर्जा और ऊंचा कर देगा। फ़यकुल या रब्बी अन्ना ली हाज़िही, वो कहेगा अल्लाह मेरे रब कहाँ से मिला, ये कैसे मिल गया मुझको, यानी वो जान रहा होगा कि मेरा ये मर्तबा नहीं है, मेरे आमाल के एतबार से मेरा जो लेवल होना चाहिए ये मर्तबा उससे भी ज़्यादा मिल रहा है, अल्लाह तो भूलता नहीं है लेकिन ये कैसे हो गया, तजस्सुस की वजह से वो पूछेगा। अन्ना ली हाज़िही, अल्लाह ये इतना बड़ा मर्तबा मकाम मुझको कैसे मिल गया, अल्लाह ताला उसको जवाब देगा, फ़यकूल बिस्तिग़फ़ारी वलदिक लक, तेरी औलाद के तेरे लिए मग़फ़िरत की दुआ करने की वजह से। इस हदीस को इमाम अहमद इबन माजा और बेहकी ने सुनन अल-कुबरा में ज़िक्र किया है, रिवायत किया है। इससे मालूम होता है कि औलाद अगर वालदैन के लिए दुआ करती है, उनके लिए मग़फ़िरत की दुआ करती है, तो वालदैन को आख़िरत में इससे फ़ायदा होता है, लेकिन ये सारी चीज़ें तभी हासिल हो सकती हैं जब औलाद वाकई दीनदार हो और वालदैन का हक़ अपने ऊपर तस्लीम करते हुए, उनका शुक्र मानते हुए, उनके लिए अल्लाह ताला से आखिरत में कामयाबी की दुआ करें। आज तो आदमी का हाल ये कि खुद अपने सिलसिले में वो आखिरत के मामले में गाफिल है, भला वालदैन के सिलसिले में कहाँ ध्यान देगा अगर वो दीनदार ना हो। इसलिए औलाद को अगर हम दीनदार बना देते हैं तो न सिर्फ उनकी जन्नत और उनकी आखिरत बनाते हैं बल्कि इसी के नतीजे में अपनी जन्नत और अपनी आखिरत को संवारते हैं। लिहाजा इस एतबार से ये पांच बातें मैंने ज़िक्र की हैं जिनसे मालूम होता है कि औलाद की तरबियत बहुत ही अहम अमर है, औलाद की तरबियत बहुत अहम मामला है। आइए इससे आगे कुछ और बातें हम देखते हैं। बच्चों की इस्लामी तरबियत के एतबार से किन चीज़ों पर ध्यान देना चाहिए, इसकी एक लंबी फहरिस्त है और इख्तसारन कोई भी आलिम आपको यही जवाब देगा, जो दीन है उनको सिखाएँ, पूरा दीन है अल्लाह के नज़दीक, ये नहीं कि आप दीन की बाज़ बातों पर अमल करें बस छुट्टी हो गई, बल्कि पूरा दीन अल्लाह का है। उदखुलु फिस्सिल्मि काफ्फा, तुम पूरे के पूरे अल्लाह के दीन में, इस्लाम में दाखिल हो जाओ। तो दीन पर तो पूरे दीन पर चलना है, लेकिन एक इंसान अपनी औलाद को जब दीन सिखाए तो विरासत के मसाइल नहीं सिखाएगा, वो निकाह के मसाइल नहीं सिखाएगा, क्योंकि अभी वो बच्चा है। तो उसको सबसे पहले किन चीज़ों की तालीम देना चाहिए, इस सिलसिले में भी कुछ अहम बातें हमारे सामने आती हैं। सबसे पहले इस सिलसिले में बच्चों को सही अकायद की तालीम देना ज़रूरी है, उनमें भी सबसे पहले तौहीद की दावत उसको मिलना चाहिए। सही अकीदा अगर बच्चे का है तो वो ख़ुद ईमान वाला होगा, अल्लाह के नज़दीक सही इंसान होगा और काबिल कबूल बनेगा। और अगर अकीदा सही उसका नहीं है तो शिरकियात और कुफरियात में जब वो पड़ेगा तो उसकी गलत तरबियत की वजह से न सिर्फ वो खुद जहन्नम में जाएगा बाद में जवान होने के बाद अगर उसी अकीदे पर मरता है तो, बल्कि उसकी वजह से उसके वालिदैन भी जहन्नम में जाएंगे, इसलिए कि यही उसकी गुमराही का सबब बने हैं। इस सिलसिले में अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक हदीस हमको मिलती है कि बच्चों को किन चीज़ों को उनके जहन में पहले से डालना चाहिए। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सहाबी अब्दुल्लाह इब्ने अब्बास कम उम्र सहाबी थे, वो कहते हैं, कुंतु खल्फ रसूलिल्लाहि सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यौमन, एक दिन मैं अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पीछे सवारी पर सवार था। फ़क़ाल या गुलाम, आपने कहा, ए लड़के, ए बच्चे, इन्नी उअल्लिमुका कलिमातिन, मैं तुझको कुछ कलिमात सिखाता हूँ, कुछ बातें मैं तुझको सिखाता हूँ। इहफ़ज़िल्लाह यहफ़ज़ुक, अल्लाह की हिफाजत करता रह, अल्लाह का ख्याल रख, अल्लाह का लिहाज कर, यहफ़ज़ुक, वो तेरी हिफाजत करेगा। तो अल्लाह का अल्लाह की हिफाजत कर, यानी अल्लाह के हुक्मों की हिफाजत कर, उसको याद रख, उसके हुक्म को याद रख, वो तेरी हिफाजत करेगा। और इहफ़िज़िल्लाह तजिदहु तुजाहक, तो अल्लाह की हिफाजत कर, अल्लाह का ख्याल रख, तो उसको अपने सामने पाएगा, तो उसको अपने सामने पाएगा। इदा सअलता फ़सअलिल्लाह व इदा इस्तअनता फ़स्तईन बिल्लाह, अगर तू मांगे तो अल्लाह से मांग, अगर तुझको मदद की ज़रूरत हो अल्लाह से मदद चाह, जब भी तुझको कुछ मांगना हो अल्लाह से मांग।
जब भी तुझको मदद की ज़रूरत हो, कमज़ोरी महसूस करे, कुछ सपोर्ट की ज़रूरत हो, यानी कुल्लियतन कुछ मांगना हो अल्लाह से मांग, और ख़ुद कोशिश कर रहा है और उसके साथ मदद की ज़रूरत है, वो भी अल्लाह से मदद तलब कर। وَعَلَمْ أَنَّ الْأُمَّةَ لَوْ اجْتَمَعَتْ عَلَىٰ أَنْ يَنْفَعُوكَ بِشَيْءٍ لَمْ يَنْفَعُوكَ إِلَّا بِشَيْءٍ قَدْ كَتَبَهُ اللَّهُ لَكَ। इस बात को अच्छी तरह याद रख कि सारी की सारी उम्मत, सारे के सारे इंसानियत, सारे सारे लोग अगर जमा हो जाएं इस बात के लिए कि तुझको किसी चीज़ का फ़ायदा पहुँचाएँ, नफ़ा पहुँचाएँ, वो नहीं पहुँचा सकते सिवाय उसके जो अल्लाह ने तेरे लिए लिख दिया है। और وَلَوْ اجْتَمَعُوا عَلَىٰ أَنْ يَضُرُّوكَ بِشَيْءٍ لَمْ يَضُرُّوكَ إِلَّا بِشَيْءٍ قَدْ كَتَبَهُ اللَّهُ عَلَيْكَ। और सारे के सारे लोग, सारी मखलूक मिलकर अगर तुझको कोई नुकसान पहुंचाने की कोशिश करे तो तुझको नुकसान नहीं पहुंचा सकते सिवाय उस नुकसान के जो अल्लाह ने तुझ पर लिख दिया है। رُفِعَتِ الْأَقْلَامُ وَجَفَّتِ الصُّحُفُ, कलम उठा लिए गए हैं और सहीफ़ों पर जो स्याही है वो सूख चुकी है, यानी अल्लाह ने जो लिख दिया है वो मिटेगा नहीं, वो लिखा जा चुका है, उसकी स्याही बिल्कुल सूख चुकी है। इस हदीस को इमाम अत-तिर्मिज़ी ने रिवायत किया और ये हदीस सही है। इस हदीस में आप गौर करें, बच्चे को अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क्या सिखा रहे हैं। नंबर एक, अल्लाह ताला का ख्याल रख। हम लोग क्या सिखाते हैं, मेरा ख्याल रख। यहाँ बता रहे हैं अल्लाह का ख्याल रख, अल्लाह के हुक्मों का ख्याल रख। यहाँ पर बता रहे हैं कि मांगना हो अल्लाह से मांग, मदद की ज़रूरत हो अल्लाह से मदद चाहे। यानी एक बच्चे को आपको शुरुआत से तौहीद की तालीम देना है, उसको आपको ये उसका जहन बनाना है, अल्लाह की बात हमेशा मानना, अल्लाह की बात कभी नहीं तोड़ना, अल्लाह का हुक्म कभी नहीं तोड़ना। अल्लाह की मदद तभी आती है जब अल्लाह की बंदा मान के चलता है। जब अल्लाह खुश होता है मदद करता है, और अल्लाह तेरी हिफाजत करने वाला है। वो हिफाजत तुझको कैसे चाहिए, बच्चा डरा डरा सहमा सहमा रहता है, उसको हमेशा घबराता है, टीचर आए तो डर गया, बाप आए तो डर गया, सब घबराहट ही उसमें होती है। उसको एक्सपीरियंस दुनिया का नहीं होता है, उसको उतना कॉन्फिडेंस उसमें नहीं होता है, वो नया नया होता है। इसीलिए बच्चा पैदा होता तो हंसते नहीं आता है, लोग घबरा जाएंगे अगर बच्चा हंसने लगे तो। बच्चा जो आता है वो आते ही रोना शुरू करता है। तो एक बच्चा जब पैदा होता है और उसके बाद धीरे धीरे उसकी तरबियत होती है, तो उसके बाद उसको इल्म होना शुरू होता है, उसके बाद वो चीज़ें सीखना शुरू करता है। उस वक्त में उसको क्या सिखाना है, उस वक्त में उसको अल्लाह की बड़ाई सिखाना है, मखलूक की आजीज़ी उसको सिखाना है। यहाँ पर क्या बता रहे हैं, सब फ़ायदा पहुँचाना चाहें नहीं होता कुछ, अल्लाह जो चाहे वो होता है। सब नुकसान पहुँचाना चाहे कुछ नहीं होता है, अल्लाह जो चाहता वही होता है। यानी यहाँ पर यह बताया जा रहा है, अल्लाह का ख्याल रख, अल्लाह तेरी हिफाजत करेगा। बाकी सारे लोग अल्लाह के आगे आजिज़ हैं, अल्लाह की कायनात में चलती है। फ़ायदे का मामला हो, नुकसान का मामला हो, अल्लाह का हुक्म चलता है। और यहाँ पर ये बताया जा रहा है कि जो अल्लाह तय कर दें वही फ़ाइनल है, कोई चेंज उसको नहीं कर सकता है, अल्लाह के फ़ैसले को कोई तब्दील नहीं कर सकता है। ये जो मैंटालिटी है बचपन में बच्चों के जहनों में डालना चाहिए, अल्लाह। हमारे यहाँ क्या होता है, बच्चा दरवाज़ा खोल के अंधेरे में जाने लगा, बाहर बाहर मत जा, क्यों, पलट के देख रहा हो भूत आएगा। हम बचपन से उसके जहन में भूत डाल रहे हैं, आप बताइए वो भूत ज़िंदगी भर नहीं निकलता है। इसलिए शादीशुदा लोग होते हैं, ख़ास तौर से ख़वातीन कमज़ोर होती हैं, अब जहन में बचपन से भूत बैठा हुआ है। अब किचन में जाना है, कोई कमरे में नहीं है, ऊपर से नीचे जाना है, अंधेरा है, अब वो घबराते हुए किसी को लेके जाएगी, अकेली नहीं जाएगी, क्यों, भूत आएगा। कहाँ है भूत, बचपन से जहन में डाल दिया गया है। कई बातें जहन में डाल दी जाती हैं, बिल्ली रास्ता क्रॉस की, काम बनने वाला नहीं, क्यों मालूम नहीं क्यों, लेकिन काम नहीं बनेगा। उस बिल्ली ने इसका मामला ख़राब कर दिया, बेचारी वो खुद परेशान घूम रही, उसको चूहा नहीं मिल रहा है, वो खुद परेशान है, वो इसको देख के डर रही, पकड़ने के लिए तो नहीं आ रहा, और ये उसको देख के डर रहा है। इंसान जब उसका अकीदा बिगड़ जाता है और अल्लाह का खौफ उसके दिल में नहीं होता है, अल्लाह की अजमत जब उसके दिल में नहीं होती है, तो गिरी पड़ी चीज़ों की भी अजमत दिल में बैठ जाती, यहाँ तक के पेड़ पौधे पत्थर भी उसके नज़दीक अजमत वाले बन जाते हैं, उनको देख के डरता है।
यही वजह है कि बहुत सारे लोगों के घरों में लेमू और नारियल और न जाने कितनी खुराफात लटकी हुई होती हैं, उनसे डरते हैं, उनकी अजमत दिलों में होती है, अल्लाह कहाँ है। तो पहले मरहले में आप बच्चे को क्या सिखाएं? पहले मरहले में आप बच्चे को अल्लाह की बड़ाई सिखाएं, जैसा कि यहाँ पर हमको दिखाई देता है। नंबर दो, बच्चे को तहारत और नमाज के अहकाम आप सिखाएं। एकदम सिंपल है, इसमें बहुत ज़्यादा कुछ बारीकी की ज़रूरत नहीं, कोई कंसेप्चुअल चीज़ नहीं है जैसे अकीदा होता है। ये बिल्कुल सीधी सीधी प्रोसीजर है। वो कैसे सिखाया जाएगा? आप उसको कोई किताब पढ़ने के लिए दें? नहीं, आप उसको बोलें इधर आओ, देखो मैं ऐसे वज़ू करता हूँ, तुम भी करो। और फिर आप कहो कि अब तू कर, मैं देखता हूँ। उसने वज़ू किया, आपने देखा बेटा ऐसा नहीं करते हैं। हमारे यहाँ क्या होता है, वज़ू कर, सिखाया नहीं, अब वो वज़ू कर रहा है गलत, उसकी धुलाई की, वज़ू सही नहीं आता तुझको। अब वो तो बेचारा खामोश दिल में कह रहा कभी सिखाया तो नहीं आप, और पिटाई भी कर रहे हैं, आपने सिखाया नहीं। और आप मौलवी साहब के सामने करोगे तो वो इसी तरह से पिटाई आपकी करें, क्योंकि आपका खुद सही नहीं है। तो इंसान औलाद के सिलसिले में बहुत सारी गलतियां करता है। यहां पर ये देखना चाहिए कि औलाद को वजू आप करके दिखाएं, क्योंकि बच्चे जो होते हैं वो आप उनको इंस्ट्रक्शंस कितनी भी दें उनका ध्यान होता है, कभी नहीं भी होता है, लेकिन आप प्रैक्टिकली उनको करके दिखाएं जल्दी याद हो जाता है। आप खुद उनको करके दिखाएं। इसीलिए आप देखें बच्चे बच्चियां माँ के साथ नमाज पढ़ती, वो सज्दे में चली गई, वो भी चले जाते हैं, वो उठ गई, वो भी उठ जाते हैं। प्रैक्टिकल लेवल पर बच्चों को सिखाना, उनको तहारत और नमाज सिखाई जाए। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, मुर सबी बिस्सलाह इदा बलग सबअ सिनीन, बच्चे को नमाज सिखाओ जब वो 7 साल का हो जाए। व इदा बलग अशर सिनीन फद्रिबूहु अलैहा, और जब वो 10 साल का हो जाए तो नमाज की बुनियाद पर उसको मारो। यानी अगर 10 साल का हो के भी नमाज अब भी नहीं पढ़ता है तो उसको तुम सज़ा के तौर पर उसको उस पर हाथ उठा सकते हो, लेकिन बहुत ज़्यादा सख्ती नहीं। इस हदीस में एक बहुत बुनियादी उसूल नमाज की ताकीद से हटकर एक और चीज़ ये मिलती है कि सज़ा पहले नहीं है, पहले तालीम है। हमारे मामला उल्टा है, सज़ा नहीं है, पहले तालीम है। 7 साल का हो जाए पहले सिखाओ। हम बहुत सारी गलतियों पर बच्चों की पिटाई करते हैं लेकिन कभी हमने उनको सिखाया नहीं होता है। हम पहले उनको सिखाएं, उसके बाद उनको मोहलत दें। 7 साल का हो गया, 3 साल का उसको टाइम दिया गया है, 3 साल तक उसको नमाज सिखाओ, ताकीद करते रहो, बोलो बोलो बोलो। उसके बाद जब 10 साल का वो हो जाए, अब भी नहीं पढ़ता है, बहुत टाइम हो गया अब तो, अब अगर नहीं पढ़ता है तो ये उज़्र कबूल नहीं होगा। अब उसको छोटी मोटी सज़ा भी दे सकते हैं ताकि उसको इस बात का एहसास हो कि मैंने कोई बड़ी गलती की है। हमारे यहाँ मामला उल्टा है, नमाज को जा, आज से निकल से जाऊंगा, या होमवर्क करना है, ठीक है ठीक है, कल इम्तहान है, हाँ ठीक है कल से जाना, ज़रा बाज़ार से अखबार लेकर आ, नहीं जाता मैं, धुलाई उसकी हो गई, अखबार नहीं लाया धुलाई हो गई। नमाज अगर नहीं पढ़ता है तो उसको कोई सज़ा नहीं। बच्चे का मेंटालिटी आप क्या बना रहे हैं? आप बच्चे को बता रहे हैं अखबार लाना, दुनिया की खबरें जानना ये बहुत ज़रूरी है, इतना ज़रूरी है कि अगर इसमें कोई कोताही होती है तो मैं सज़ा दूंगा, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। नमाज छोड़ी जा सकती है। तो बच्चा आपके रिस्पॉन्स से उसका परसेप्शन होता है, वो देखता है ये क्या करते हैं क्या नहीं करते हैं, क्या इनके नज़दीक अहम है क्या गैर अहम है, प्रायोरिटीज़ इनकी क्या है, अवलवियात इनके क्या हैं। तो हम अपने सलूक से भी बच्चों को इम्पॉर्टेंट और लेस इम्पॉर्टेंट या अन इम्पॉर्टेंट, अहम गैर अहम कम अहम, अपने सलूक से हम उनको बताते हैं। तो बच्चों को आप तालीम दें, ABCDs पढ़ा रहे हैं आप, अच्छी बात है, पढ़ाइए, खूब पढ़ाइए, सारी चीज़ें आप पढ़ाइए, लेकिन उसके साथ आप उनको दीन नहीं सिखा रहे हैं, अगर उनको वज़ू नहीं सिखा रहे हैं, नमाज नहीं सिखा रहे हैं उसको, तो आप बताइए उसको फिर उसको ये आप समझा रहे हैं कि इतना सीखना ज़रूरी नहीं है। तो जिसका सीखना ही ज़रूरी इतना नहीं है उसका करना क्या ज़रूरी होगा? अगर वाकई इतना ज़रूरी होता उसका अमल तो सीखना भी अहम होता है। तो बच्चे की मैंटेलिटी पर माँ बाप के सलूक का बहुत असर पड़ता है। तो इस हदीस से जिसको इमाम अबू दाऊद ने रिवायत किया है मालूम होता है कि बच्चे को तहारत और नमाज की खुसूसन ताकीद करना चाहिए, ख़ास तौर से जब वो 7 साल का हो जाए। 3, बच्चे को आदाब नहीं मालूम होते हैं, वो कोई भी काम सिस्टमेटिक नहीं करता है। क्यों? उसको कोई
पढ़ा के नहीं भेजा है कि उसको कोई फरिश्ता पढ़ाता था ऐसा ये करना चाहिए ऐसा करना चाहिए, फिर दुनिया में पैदा हुआ, आती माँ से कहा बताइए अब क्या काम करना है, ऐसा नहीं होता है। बच्चे को सब कुछ सिखाना पड़ता है, हाँ कुछ चीज़ें उसको नहीं सिखानी पड़ती है, भूख लगी तो रोना उसको सिखाना नहीं पड़ता है, ये अल्लाह ताला ने खुद उसको सिखा के भेजा है ताकि वो वाकई माँ को मालूम पड़े मेरा बच्चा भूखा है। तो कुछ चीज़ें वो पैदाइशी तौर पर उसकी फितरत में, जिबिल्लत में, उसकी इंस्टिंक्ट में होती है, लेकिन तकरीबन चीज़ें उसको एटिकेट जो होते हैं वो उसको सिखाने पड़ते हैं। तो बच्चों को आप आदाब सिखाएं, खाने के आदाब, पीने के आदाब, सोने जागने के आदाब, बात करने के आदाब, चलने फिरने के आदाब, बड़ों के साथ रहने के आदाब, और इसी तरह से नमाज के आदाब, और इसी तरह से मस्जिद के आदाब, घर के आदाब, मेहमान के आदाब, मेज़बान के आदाब, पूरी एक लंबी लिस्ट है। थोड़ा थोड़ा आप उसको सिखाएं, एक उसको PhD उस पर नहीं करवा सकते आप, लेकिन एक एक चीज़ जैसे जैसे वक्तन फवक्तन उसको सिखाई जाए। दो तरीके तालीम के हैं, एक तो ये कि आप उसको सिक्वेंशली सब सिखाएं, आज ये सीखो कल वो सीखो परसों सीखो, जिसका मौका नहीं है। लेकिन दूसरा तरीका उसका ये है कि बच्चों को उसके मुनासिब वक्त पर आप बात सिखाएं कि अब उसने ये फलां गलती की, फौरन बता बेटा ऐसा नहीं करते हैं। बच्चा पूछता क्यों, अब हमारे यहाँ ये होता है कि हम कहते क्यों पूछता है, तो हाँ क्यों पूछ रहा हूँ, अब उसको ये मालूम पड़ा क्यों पूछना गलत है, आपके पास जवाब नहीं इसलिए उसको जाहिल आप कह रहे हैं। जाहिल कहेगा क्यों पूछता है इसी बात के ऊपर, तो कहेगा जाहिल मैं हूँ आप गौर करो, दिल में बोलता है, आप जवाब दो। बच्चे के सवालात का जवाब बहुत सारे उसको नहीं मिलता है, वो दिल ही दिल में वैसे सवालात रहते हैं, उसको जवाब नहीं मिलने की वजह से वो टॉपिक ही क्लोज कर देता है। आप उसको जवाब दो, नहीं आपके पास जवाब है, आप कहो बेटा अच्छा सवाल तुमने पूछा, मुझको भी नहीं मालूम, मैं मौलवी साहब से फलां साहब से पूछ के तुमको बताता हूँ, और आप बताओ उसको। लेकिन हमारे पास बच्चों की इंटेलिजेंस की चूँकि अहमियत नहीं होती है, बच्चा है इसको क्या समझाने का, बच्चा है, हमारे पास उनकी अहमियत नहीं होती है, लिहाजा हम उनको कोई चीज़ समझाते नहीं, सिखाते नहीं, उनके सवालात के जवाब नहीं देते हैं, और वो बच्चा इसी तरह से अधूरा बन जाता है और उसको दीन कुछ भी मालूम नहीं होता है, उसका इंटरेस्ट ख़त्म हो जाता है। शुरू में इंटरेस्ट होता है उसका, लेकिन आप क्या करते हो, आप खुद अपने हाथ से उसके इंटरेस्ट के दरवाजे बंद करते हो। उसके बाद में जब वो बड़ा हो जाता है, आईना बार बार देखने लगता है, तब कहते हो कि सुधर जा, अब क्या सुधरेगा, आपने इसको दीन से दूर कर दिया। तो बच्चे को आप आदाब सिखाएं। उमर इब्ने सलमा रदी अल्लाह तआला फरमाते हैं, कुंत गुलामन फी हिजरी रसूलिल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, बाज़ रिवायत में हिजर है कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरबियत में मैं था, आपके यहाँ पलता था, आपके यहाँ मैं तरबियत में था, आपके मातहत था, आप मेरी निगरानी करते थे। वकानत यदी ततीशु फी सहफा, और मेरा हाथ पूरी प्लेट में घूमता था, वो बड़ी प्लेट हुआ करती थी, कई लोग उसमें खाते थे। अब कहते हैं कि मैं जब खाना खाता था तो एक जगह से नहीं खाता था, बच्चे खाते कम हैं खेलते ज़्यादा हैं, अब वो कहते हैं कि मेरा हाथ जो पूरी प्लेट में कभी इधर जा रहा है कभी उधर जा रहा है, कभी इधर से खा रहा हूँ कभी इधर से खा रहा हूँ, इस तरह से मैं करता था। फ़क़ाल अली रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मुझसे अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, या गुलाम समिल्ला वकुल बियमीनिक वकुल मिम्मा यलीक, कहा बच्चे अल्लाह का नाम लेके खा, खाने का अदब सुन, अल्लाह का नाम लेके खा, बिस्मिल्लाह कह, वकुल बियमीनिक और अपने दाएं हाथ से खा, सीधे हाथ से खा, वकुल मिम्मा यलीक और जो तेरे करीब है वहाँ से खा, यहाँ वहाँ पूरा हाथ थाली में घुमाता है, प्लेट में घुमाता है नहीं, सामने से खा। आपने पिटाई नहीं की उनकी, बल्कि आपने क्या कहा, ऐ बच्चे ऐसा कर और ऐसा कर। तो वो मौका है कि बच्चे की गलती देखी, फौरन उसको समझा दिया, सिखा दिया, एक बार दो बार तीन बार, फिर उसको याद रहेगा कि बार बार जब बोल रहे हैं तो कुछ तो बात है। लेकिन आप ये सोचेंगे अभी तो बच्चा है, तो बच्चा है जब बड़ा हो जाएगा तब वो नहीं मानेगा, बड़ा होने के बाद में उसकी ज़िंदगी में आदत बन जाती हैं, बाएं हाथ से खाने की आदत इतनी पक्की हो जाती है कि फिर एक हाथ में जो है उसके बर्गर है और दूसरे हाथ में जो है कोका कोला है, इससे खा रहा है उससे पी रहा है, नहीं सुनेगा किसी की, क्योंकि अब उसका फैशन हो चुका है, उसका लाइफस्टाइल हो चुका है। बाज़ औक़ात उसको मालूम होने के बावजूद भी वैसा करेगा गलती की वजह से, उसकी बॉडी में वो चीज़ बैठ गई है। तो बच्चों को आप तरबियत दें, कहते हैं फ़मा ज़ालत तिल्का तिमती बाद, जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये बात मुझको बताई उसके बाद से हमेशा मेरा यही खाने का तरीका रहा जो आपने सिखाया था। तो इस हदीस से, ये बुखारी मुस्लिम की रिवायत है, इस हदीस से मालूम होता है कि तीसरी चीज़ ये कि बच्चों को इस्लामी आदाब आप सिखाएं। ये बतौर मिसाल है खाने के आदाब, इसके अलावा बहुत सारे आदाब ज़िंदगी के हैं, हम
स्कूल में जाता है, आप देखिए हमारा बच्चा कॉन्वेंट स्कूल में पढ़ता है, ऐसी टाई बांधता है, ऐसा जो है बेल्ट बांधता है, और ऐसा चलता है, और ऐसा यूं करता है, कंघी ऐसी करता है, बहुत सारी खुराफात भी उसमें होती हैं, उसका तो हम बहुत ख्याल रखते हैं। इस्लामी आदाब कहाँ है? इस्लामी आदाब उसको सिखाएं, उठने से लेके नींद से जागने से लेके सोने तक उसका जो भी वक्त है वो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत के मुताबिक हो जाए, इसकी हम बच्चों को तरबियत दें, उसकी तरबियत उसको हम दें। इसी तरह से चौथी चीज़ इसमें यह है कि बच्चों को क़ुरान करीम के पढ़ने की तलकीन करें, उनको सिखाया जाए, अलिफ बा ता से लेकर उनको धीरे धीरे क़ुरान पढ़ने वाला हम बनाएं, वो कुरान पढ़े बच्चा हमारा, छोटा बच्चा है वहीं से शुरू करें। एक एक्सपेरिमेंट आप घर पे करके देखें, खुद मैंने किया है, मेरा एक बच्चा है जिसको पढ़ना भी नहीं आता है, लेकिन मैंने उसको एक ऑडियो दे दिया, फलां कारी साहब का दे दिया, कहा इसको सुनते रहो, अम्मा यतसाअलून, उसने सुना, उसको तजवीद के कोई कायदे मालूम नहीं है, कलकला किसको कहते हैं, इदगाम किसको कहते हैं, और इख़फ़ा किसको कहते हैं, इज़हार किसको कहते हैं, कुछ मालूम नहीं उसको, उसको बस लैपटॉप पे डाल के दे दिया, सुनता रहे इसको, और इसको याद करना मैं सुनूंगा। सुनते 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 उसको इतना अच्छा याद हुआ कि बिल्कुल तजवीद के साथ जैसा उतार चढ़ाव कारी साहब का है वैसा ही पूरा वैसे पढ़ रहा है, हालांकि उसको अभी तक के पढ़ना भी नहीं आता है, वो पढ़ता नहीं है, लेकिन इस तरह से आप इसको ट्राई करें। इसको हम ये कहते हैं अरे ये तो बच्चा है अभी, हम बच्चे की स्किल, सलाहियत, बच्चे की इस्तेदाद को हम ख़त्म करते हैं अगर हम ये समझेंगे कि ट्राई करेंगे, देखेंगे, हो सकता है इसको सीखे ये, और अगर हम देखेंगे तो मालूम होगा कि बच्चा वाकई हमारे गुमान से बेहतर है। और हर बच्चा सलाहियत के साथ पैदा होता है, ये माँ बाप होते हैं जो उसकी सलाहियत को या तो उभारते हैं या तो बर्बाद कर देते हैं। आप बच्चे की हद नहीं जानते, आप उसको सलाहियत, उसको मौका दें, उसको जब हम बच्चे को सिखाएंगे वो सीखेगा, वो सीखेगा, इसलिए कि उसके अंदर आप बच्चे को देखिए कभी वो सुकून से बैठ नहीं सकता है। आप बिठाइए उसको अपने पास, कभी इधर हाथ डालेगा, कभी ये करेगा, कभी उसके अंदर क्यूरियोसिटी, उसके अंदर तजस्सुस इतना ज़्यादा होता है कि वो बिल्कुल चैन से नहीं बैठ सकता, वो इन्फॉर्मेशन के लिए बिल्कुल हंग्री होता है, भूखा होता है, वो सिर्फ खाने का भूखा नहीं होता है, वो इसलिए ऐसे ऐसे सवाल पूछता है कि जो हम लोग बाज़ औक़ात सोच लेते हैं कि सवाल इसका जवाब क्या दे इसको। बच्चे के अंदर बहुत तजस्सुस होता है, आप उसको एजुकेट करें, उसकी सलाहियत को आप नज़रअंदाज ना करें, उसको बच्चा है बोल के आप नज़रअंदाज ना करें, उसके जवाब आप ढूंढें, अपने लिए होमवर्क लें, आप अपने लिए काम लें कि इसका जवाब ये देना है मुझको, उसको नज़रअंदाज ना करें। तो बच्चे को कुरान की भी तालीम आप दें, उसको पढ़ना सिखाएं, और उसको कुर्रा की किरत दें, ऐसा भी नहीं एकदम बहुत मुश्किल किरत कि उसको समझ में नहीं आ रहा, सांस उतना लंबा कर रहा है कि सांस फंस रहा है उसका, ऐसा भी नहीं, कारी अब्दुल बासित दे दिया उसको सुनने के लिए, उसको आप सादा जो कारी हिजाज के कुर्रा होते हैं जो सादा पढ़ते हैं आप उसको दें, वो सुन के वो सीखेगा, और उसको पढ़ाएं भी, ताकि ये और वो दोनों उसके लिए मददगार होगा सीखने के लिए। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं खैरुकुम मन तअल्लमल कुरआन व अल्लमहु, तुम में बेहतरीन वो हैं जो कुरान को सीखें और सिखाएं, इसको इमाम अल-बुखारी ने रिवायत किया है। इसी तरह से पाँचवीं चीज़ इस सिलसिले में यह है कि दुनियावी उलूम भी अपने बच्चों को दें। आज बहुत सा दीनदार तबका इस बारे में लापरवाह होता है कि बच्चों को पढ़ना लिखना या इसी तरह से हिस्ट्री है, ज्योग्राफी है, या इसी तरह से साइंस है, मैथमेटिक्स है, या इस तरह की जितनी चीज़ें होती हैं, बहुत सारे माँ बाप बच्चों को पढ़ाने के शौकीन नहीं होते हैं, बल्कि फ़िक्रमंद भी नहीं होते हैं। बाद में औलाद को दुनियावी एतबार से कंपटीशन में जब पीछे हो जाते हैं तो बाद में वालिदैन को कोसते हैं, अगर हमारे वालिदैन हमको पढ़ाते तो आज हमारा ये हाल नहीं होता है। तो दुनियावी एतबार से इस्लाम ये नहीं बताता कि हमारे बच्चे दुनिया में पीछे रहे हैं, बल्कि इस्लामी एतबार से आप देखिए इस्लाम में न सिर्फ दीनी एतबार से आदमी आगे रहे बल्कि दुनियावी एतबार से भी आगे रहे। वला तंस नसीबक मिन दुनिया, दुनिया में जो तेरा हिस्सा है उसको भूल मत। तो इस सिलसिले में एक रिवायत हमको मिलती है, इब्ने अब्बास रज़ी अल्लाह तआला फरमाते हैं कान नास मिन अल असरा यौम बद्र लम यकुल लहुम फिदा, बद्र के दिन जो कैदी मुशरिकीन में से पकड़े गए थे उनके पास इतना माल नहीं था कि वो माल देकर अपनी जान छुड़ाएं, बतौर फ़िदिया वो माल दें मुसलमानों को और कहें हमको जाने दो, उनके पास कोई चीज़ फ़िदिये में देने के लिए नहीं थी। फ़जअल रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फ़िदाअहुम अन युअल्लिमु औलादल अंसारी अल-किताबा, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहा ठीक है तुम्हारे पास फ़िदिया नहीं देने के लिए पैसा नहीं है, ठीक है
तुम्हारे पास पढ़ना लिखने का इल्म है, अंसार के बच्चों को तुम पढ़ना लिखना सिखाओ, अगर तुम ऐसा करते हो तो तुमको हम छोड़ देंगे। इसको इमाम अहमद ने रिवायत किया और ये सही रिवायत है, हसन दर्जे की रिवायत है। इस हदीस से बहुत बड़ी बात मालूम होती है कि इस्लाम में पढ़ना लिखना सीखने की बहुत अहमियत है, और इसकी इतनी अहमियत है, इल्म की इतनी अहमियत है कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दोस्त नहीं बल्कि दुश्मन कौम के लोगों को, मुसलमानों के बच्चों को सिखाने के लिए कहा। मुसलमान के बच्चे उनके पास जाते और वो सीखते, पढ़ना लिखना सीखते। ये इतनी अहम चीज़ है कि दुश्मन कौम से भी इसमें इस्तेफादा किया जा सकता है दुनियावी उलूम में। ये कायदा हमको मिलता है कि अगर दुनियादार लोग हैं बल्कि गैर मुस्लिम लोग हैं, अगर वो दुनियावी एजुकेशन में आगे हैं, टेक्नोलॉजी में आगे हैं, साइंस में आगे हैं, तो मुसलमान उनके पास वो इल्म सीख सकते हैं। इस हदीस से ये बात मालूम होती है और इससे पढ़ने लिखने की अहमियत भी मालूम होती है। देखिए, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में कोई आदमी पूछ सकता है फिर आपने क्यों नहीं सीखे। आपका न सीखना एक खुद अल्लाह की तरफ से दलील के तौर पर था कि आप पढ़े लिखे नहीं हो फिर भी आपको सब याद है, और आप बहुत सारी खबरें जो दूसरी किताबों में छुपी हुई हैं आप बताते हैं। तो अगर आपको पढ़ना लिखना आता तो बहुत सारे लोग शक में पड़ जाते, लेकिन अल्लाह ने आपको ऐसा ही रखा, आपको अल्लाह ने ऐसा ही रखा कि आपको पढ़ना लिखना नहीं आता था, ताकि लोगों का ईमान डगमगाए नहीं, आपके इल्म के सिलसिले में कॉपी करने का शक पैदा नहीं हो। तो इस हदीस से बात मालूम होती है कि बच्चों को और बच्चियों को भी दुनियावी उलूम सिखाना चाहिए। हाँ, इसमें ये बात याद रखें कि उसमें इस्लामी हदूद को पामाल करके आप दुनियावी उलूम सिखाते हैं तो ये अच्छी बात नहीं है। अल्लाह के हुक्मों को बर्बाद करके या दीन इल्म में सिफर बना के आप अपने बच्चे को एकदम हाईटेक बनाते हैं, ये अल्लाह को मतलूब नहीं, इसलिए कि दुनिया थोड़ी है, आखिरत हमेशा के लिए है। थोड़े के लिए हमेशा की चीज़ को बर्बाद नहीं किया जाता है। तो आदमी को चाहिए कि वो दुनियावी उलूम में बच्चों को आगे करे, अच्छे से अच्छा एजुकेशन अपने बच्चों को दे, लेकिन इसमें अपने बच्चों की आखिरत बर्बाद ना करे, उनके दीन को बर्बाद ना करे। तो ये कुछ चीज़ें थीं जो इल्मी एतबार से बच्चों को क्या सिखाया जाए इस सिलसिले में। अब ये भी ज़रूरी है, वालिदैन की ज़िम्मेदारी ये भी है कि बच्चों में बाज़ आदतें माहौल के असर से और कभी ख़ुद वालिदैन की वजह से बुरी पैदा हो जाती हैं। कभी स्कूल में जाते हैं दूसरे घरों के बच्चे आते हैं बिगड़े हुए, वो भी बच्चे इनको गलत चीज़ें सिखा देते हैं। कभी ऐसा होता है कि पास पड़ोस में खेलते हैं, कभी ऐसा होता है कि मीडिया में कोई चीज़ देखते हैं, कभी रिश्तेदारों में, कभी ख़ुद माँ बाप में गलत बातें जब वो देखते हैं वो सीखते हैं। और कभी ऐसा होता है कि बच्चे चूँकि उनको नतायज का इल्म नहीं होता है, इंसान बुराइयों से बचता है नतायज की वजह से कि ऐसा करने से ये नुकसान होगा, लेकिन बच्चों को चूँकि उतनी इंटेलिजेंस नहीं होती है कि वो बिल्कुल फ्यूचर पे और प्रेजेंट और फ्यूचर को मिला के देखें, कॉज एंड इफ़ेक्ट उनको उतना ज़्यादा मालूम हो, तो इस तरह की कंसेप्चुअल चीज़ें उनको नहीं आती। इसीलिए आप देखें कि आप बच्चे से पूछें कि खाना कैसे खाते हो, तो जो बच्चा ठीक से बात नहीं करता है वो भी मुँह हिला के बताएगा ऐसा खाता हूँ मैं। लेकिन आप बात करने वाले बच्चे को भी आप पूछो कि ऐसा क्यों, तो उसके पास क्यों का जवाब नहीं होता है। तो इस तरह के जो क्वेश्चंस होते हैं उनके पास उसका जवाब नहीं होता, वो समझ नहीं पाते हैं। लेकिन प्रोसीजरल जो चीज़ें होती हैं कि एक के बाद एक कैसे करना, जिसमें कोई चीज़ का तरीका बताया हुआ, वो जल्दी सीख लेते हैं। तो दूसरों को देख के बहुत सारी गलत बातें बच्चों में पैदा हो जाती हैं, इन गलत बातों की इस्लाह करना ज़रूरी है। इसमें पहली चीज़ क्या है, गंदगी से नहीं बचना। बच्चों में चीज़ आम तौर से दिखाई देती है और चूंकि उनको मालूम नहीं होता है पाकी और नापाकी के क्या मामलात हैं, इसीलिए छोटे बच्चे भी होते हैं वो आपसे नहीं कहते हैं कि अब्बू मुझको पेशाब जाना है, गोद में ही पेशाब कर देता है। क्यों? उनको मालूम नहीं है, वो अभी चलने वाले भी नहीं बने हैं, तो बचपन से उनका यह हाल होता है। फिर धीरे धीरे जब चलना फिरना शुरू करते हैं तब भी उनको तमीज़ नहीं होती है, बल्कि अक्सर बच्चे तो जब माँ को भूख लगती है खाना खा रही होती तभी पेशाब पखाना कर देते हैं। बेचारी माँ उठती है और अपनी ज़िम्मेदारी पूरी करती है। वाकई अल्लाह ताला ने माँ के दिल में जो मोहब्बत रखी है औलाद के लिए, ये ख़ुद एक अल्लाह के रहमत वाला होने की एक दलील है कि वो कितना रहम वाला होगा जब माँ इतनी रहम वाली होती है जिसने माँ को पैदा किया। तो बच्चे गंदगी से बचते नहीं हैं, बड़े होने के बाद भी उनका ये हाल होता है, जाएँगे बाहर खेलेंगे कुछ भी, गेंद चली गई गंदगी के अंदर, उसी में हाथ डालेंगे निकालेंगे और उसी से खेलेंगे,
फिर घर पे आएंगे, उसी तरह से प्यास लगी, खेल के आए, पसीना पसीना हो गया एकदम, फौरन ग्लास लेंगे और सीधा जाके बर्तन में डुबो दिया, पानी पी लिया या फ्रिज में हाथ डाल दिया, खाना खा लिया, कुछ भी रोटियां उठा ली। तो इस तरह से बच्चों के अंदर तमीज़ नहीं होती है गंदगी से बचने की, इसका ख़ास ख्याल रखना चाहिए, ख़ास तौर से पेशाब पाखाने के सिलसिले में। बहुत सारे बच्चे पेशाब करने के बाद पानी नहीं लेते हैं, अपनी सफाई नहीं करते हैं, उनको अगर आप नहीं सिखाएंगे तो उनको यही आदत पड़ जाएगी। अफसोस तो ये है कि बाद में उम्र हो जाने के बाद कई लोगों की के बाल सफ़ेद हो जाते हैं फिर भी पेशाब करते हैं और पानी नहीं लेते हैं। ये बीमारी आम तौर से मर्दों में होती है और इसी का नतीजा ये है कि बहुत सारे लोग जब उनको नमाज़ की दावत दी जाती है तो कहते हैं कि हम तहारत से नहीं हैं। तो नमाज़ में रुकावट ये चीज़ बनती है, जो चीज़ बचपन में दिल में घर कर गई वही बाद में भी इंसान की ज़िंदगी में हाकिम बनी रहती है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तनज़्ज़ुहु मिनल बौल फ़इन अम्मत अदा बिल क़ब्र मिन्हु। इस हदीस को इमाम दारक़ुतनी ने रिवायत किया अपनी सुनन में और ये हदीस सही दर्जे की है। आप फरमाते हैं पेशाब से बचो, इसलिए कि कब्र में आम तौर से अजाब पेशाब की वजह से होता है। यानी मालूम यह हुआ कि एक ऐसी चीज़ है, कितना आप देखिए कितना कॉन्ट्रडिक्शन या कॉन्ट्रास्ट या कितना अजीब मामला है कि एक तरफ इतनी सख्त चीज़ है कि उमूमन अजाब कब्र का इसी वजह से होता है और दूसरी तरफ उम्मत मुस्लिमा का आज आप हाल देखें, आम तौर से इसी में सब लोग लापरवाही करते हैं। एक बड़ा तबका मुसलमानों में वो है जो पेशाब की सफाई का ख्याल नहीं रखता है। तो बच्चों को बचपन ही से इस बात का एहसास दिलाना चाहिए कि पेशाब करने के बाद आपने पानी लेना है और गंदा नहीं रहना है और कहीं भी गंदगी में हाथ पांव आपको नहीं मारना है, बल्कि अपने आप को अपने कपड़ों को गंदगी से बचाना चाहिए। तो ये पहली चीज़ है जिससे उनको बचाने की ज़रूरत है। नंबर दो, झूठ। बहुत सारे लोग कहते हैं, ये मालूम नहीं कहाँ से उनके जहनों में आ गया, बच्चे कभी झूठ नहीं बोलते हैं। कौन बताया आपको? मुहद्दिसीन ने बच्चों की गवाही को दलील नहीं बनाया इस वजह से कि ये गवाही देते हैं तो इनको झूठ की संगीनी मालूम नहीं है, झूठ बोल सकते हैं, इसलिए उनकी गवाही वैसी ली नहीं जाती, इसलिए कि वो अभी तक समझदार नहीं हुए हैं। जब समझदार होंगे, झूठ की बुराई मालूम पड़ेगी, तब जाकर वो झूठ छोड़ेंगे। तो बहुत सारे बच्चे घरों में झगड़े लगा देते हैं झूठ बोल के और उसकी वजह से फैमिलीज़ बर्बाद हो जाती हैं। लोग ये समझ लेते हैं कि बच्चा कभी झूठ नहीं बोलता है, ऐसी बात नहीं होती है, बच्चे बहुत झूठ बोलते हैं। क्यों? इसलिए कि झूठ की आकिबत उनको मालूम नहीं होती है, न दुनियावी एतबार से न आखिरत के एतबार से, झूठ का अंजाम उनको मालूम नहीं होता है और वो उनको तमीज़ नहीं होती झूठ सच में, वो बस अपने बचाव को याद रखते हैं। वो सर्वाइवल इंस्टिंक्ट है कि अपने आप को एक बुराई से बचाने के लिए, नुकसान से बचाने के लिए झूठ बोल देता है। तोड़ दी, आप देखिए घर में कोई भी चीज़ बच्चा जब तोड़ देगा, आप ऐसा अगर पूछें कौन तोड़ा ये, मैंने नहीं तोड़ा, पहला जवाब उसका ही होगा और आम तौर से ये जुमला वही बोलता है जिसने तोड़ा है, सबसे पहले वो जवाब मैंने नहीं तोड़ा। वो खुद एक एग्जाम्पल अलार्म होता है, इसने तोड़ा, इसको ले लो साइड में। तो बच्चे झूठ बोलते हैं, उनको झूठ से बचाना चाहिए, उनको बताना चाहिए, देखो अगर मैं तुमको झूठा वादा करूँ तुमको चलेगा? अगर मैं तुमसे कहूँ कि मैं तुमको ये दूंगा और तुम जब मुझसे मांगो तो मैं कहूँ मैंने झूठ कहा था, कितना अच्छा लगेगा तुमको? कहेगा नहीं, बुरा लगेगा मुझको। आप उनसे कहें इस तरह से मुझको भी बुरा लगता है जब तुम झूठ बोलते हो, मुझको मालूम होता है तुमने झूठ कहा है। कैसे मालूम होता है? तुम्हारी बात से एहसास होता है, क्योंकि हम भी बच्चे रह चुके हैं, हमको मालूम है बचपन कैसे होता है। उसको आप इंटेलिजेंटली ट्रीट कीजिए, जितनी उसकी कैपेसिटी है आप उसको बिल्कुल यानी एक फुटबॉल की तरह मत समझिए कि जैसे जहाँ आपने लात मार दी उधर चला जाएगा, ऐसा नहीं है। वो इंटेलिजेंट क्रिएचर है, वो बहुत अकलमंद मखलूक है और वो समझते हैं। इसीलिए बच्चे जो हैं, वालिदैन ये समझते हैं हमारी गलतियाँ इनकी निगाह में नहीं है, मालूम होता है उनको, आप बिठा के पूछिए उनको, कुछ नहीं करता हूँ मैं, नहीं पिटाई करूँगा, आप बता सच्ची सच्ची, तो सब बताएगा आप ऐसी गलती करते हैं, ऐसा करते हैं, ऐसा करते हैं। जब बच्चे 7-8 साल के हो जाते हैं उनमें रिबेलियन शुरू होता है, वो समझते हैं बातों को, वो जज करते हैं। एक किताब, आप साइकोलॉजी में जो किताबें लोगों ने लिखी हैं ख़ास तौर से इस एतबार से, उन्होंने ये बात बताई कि बचपन में बच्चा एकदम ज़ीरो भोला भाला होता है, जो माँ बाप बताए वही सत्य है, वही हक है, वही ट्रुथ है। लेकिन जब वो धीरे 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 बड़ा होता है, 6-7-8 साल के होने लगते हैं, धीरे धीरे और बड़े होते हैं, वो देखते हैं अच्छा हमको ऐसा पहले बताए थे, अब ये बात है, अच्छा अच्छा। तो धीरे धीरे उनका ट्रस्ट ख़त्म हो जाता है। क्यों? क्योंकि वो जज करना शुरू करते हैं माँ बाप को, वो देखने लगते हैं कि क्या सही क्या गलत है।
स्कूल की इन्फॉर्मेशन, माँ बाप की इन्फॉर्मेशन, बाहर की इन्फॉर्मेशन, टेलीविजन की इन्फॉर्मेशन, वो बिल्कुल मैच करते हैं और उसके बाद वो नतीजे पे पहुँचते हैं कौन फॉल्टी है, कौन गलत है। और एक बार उनका जब ट्रस्ट टूट जाता है माँ बाप से, फिर वो भरोसा नहीं करते हैं। तो इसके लिए बच्चों का ट्रस्ट आप न तोड़ें। सबसे पहला काम यह है, अगर आप चाहते हो कि आपका बच्चा झूठ से बचे, सबसे पहला काम ये करना चाहिए, आप झूठ से बचिए। बच्चे को अक्सर झूठ सिखाने वाले माँ बाप होते हैं। दरवाजे पर दस्तक कोई दे रहा है, बेटा जाओ बोलो अब्बू घर पे नहीं है। वो बच्चा सोच रहा है अब्बू घर पे तो हैं, लेकिन चूंकि चलो हुक्म है अब्बू का, जाके बोलते अब्बू घर पे नहीं है। कौन अब्बू बोले ऐसा बोलने के लिए? हाँ, अब यहां तक नहीं सिखाया था। क्या कर रहे हैं अब्बू? अब्बू घर पे नहीं है लेकिन खाना खा रहे हैं। तो वो इतना अकलमंद नहीं है। आपने उसको एक चीज तो सिखा दी, लेकिन बचा हुआ किस्सा आपने उसको नहीं सिखाया। तो अब वो कहीं ना कहीं गलती करेगा, लेकिन आपने उससे बड़ी गलती की है। आपने उसको झूठ बोलना सिखाया और फिर आप चाहते हो कि वो कॉलेज में जाए, लड़कियों के साथ घूमे और घर पे आके शरीफ बन जाए। आप क्या चाहते हैं? आप चाहते हो कि वो शरीफ बने, वो आपसे आपको धोखा ना दे, आपकी जेब में से पैसे लेके कहे मुझको कुछ भी मालूम नहीं? आप ये चाहते हो? नहीं, आपने झूठ सिखाया उसको। तो माँ बाप औलाद को झूठ सिखाते हैं। रिश्तेदारों के साथ बैठकर जो बातें होती हैं, अब माँ बाप बच्चे बैठे हैं, बीवी शौहर में जो बात हो रही वो भी सुन रहे हैं, फिर बाहर से गांव से रिश्तेदार आए उसके साथ जो बात हो रही वो भी सुन रहे हैं। अच्छा, माँ बाप आपस में तो ऐसी बात किए थे और अब कहा कि ऐसा ऐसा है। वो दोनों इन्फॉर्मेशन मैच करते हैं। उनकी भी तो हार्ड डिस्क होती है, उसमें भी तो स्टोरेज होता है, वो भी तो इन्फॉर्मेशन जमा करते हैं। वो आपकी बातों को सुन सुन के सीखते हैं। इसलिए वालिदैन को चाहिए कि अगर वो चाहते हैं बच्चे सच्चे हों, वो झूठ ना बोलें। और बच्चों को झूठ अगर वो बोलते हैं, आप उनको समझाएं। नंबर 3, चोरी। बच्चों में ये आदत कब क्यों पैदा होती है? उनको चीज़ चाहिए और माँ बाप बोलते नहीं। मसलन बच्चों को खाने की तमा होती है, उनको चॉकलेट चाहिए, उनको बिस्किट्स चाहिए, उनको मिठाइयाँ चाहिए, उनको बहुत कुछ चाहिए, उनको खिलौने चाहिए। पड़ोस में गया, ये खिलौना मेरे पास नहीं है, यहाँ वहाँ देखा ऐसा ऐसा खेला थोड़ी देर और जेब में डाल लिया। स्कूल में गया, एक पेन बहुत अच्छा लगा, मेरा पेन ब्लैक कलर का है, इसका रेड कलर का है, बहुत कलरफुल है, बहुत अच्छा लगता है, दो नहीं, ठीक है। वो गया उसके बैग में से निकाल के जेब में डाल लिया, घर पे लेके आया। माँ बाप ने देखा पेन कहाँ से आया, ये खिलौना कहाँ से आया? हाँ, मेरे दोस्त के पास से लाया। माँ बोलते हैं ठीक है ठीक है। बाज़ औक़ात मालूम होता है रास्ते में पैसे मिल गए कहीं, या फुलां के घर में से पैसे उठा के लाया। अब माँ बाप बजाय इसके कि उसको टोकने के, उसको डांटने के, कहाँ से लाया तू पैसा, इतना पैसे तेरे पास कहाँ से, ये चीज़ कैसे आई तेरे पास? माँ बाप ही कहते हैं ठीक है लाओ इधर, और माँ बाप उससे वो चीज़ लेते हैं, या कोई चीज़ है तो कहते ठीक है आइंदा मत करना, उसको आप भेजिए, जाके दूसरे बेटे को साथ में भेजिए, जा ये चीज़ जहाँ से लाया था उनको दे, और उनको बोलना मुझसे गलती हुई, आइंदा मैं नहीं करूँगा ऐसा, अब्बू ने मुझको भेजा है। और इसको बोले जा तो उसके साथ में जो आपका वाकई भरोसे वाला है, उसको आप भेजिए। इस तरह से आप बच्चों को ट्रेन कीजिए। चोरी की आदत अगर माँ बाप में हो, बीवी ले लेती माँ बाप की जेब में से, शौहर की जेब में से, और बच्चा देख रहा है कुछ तो चल रहा है यहाँ पे, अब बोले कि ये बैंक ऑफ इंडिया ये है, यहाँ से लो, खुद वो भी डाल के देगा। अब अगर वो उसको डांटती है या बाप डांटता है, वो तो कहेगा आप भी लेती हो तो मैं भी लेता हूँ, मेरा अगर गलत है तो आपका कैसे सही है। तो बच्चे माँ बाप से सीखते हैं, उनकी पहली किताब माँ बाप होते हैं। जैसे माँ बाप होंगे वैसे बच्चे होंगे। बाद के वक्त में माँ बाप फिर उनको एहसास होता है बच्चा बिगड़ रहा है, बाद में एहसास होता है, फिर सुधारने की कोशिश करते हैं। मौलवी साहब के पास आते हैं, मौलवी साहब कोई दुआ है? तो आपने सब कुछ बिगाड़ दिया, आप अब आ रहे हो दुआ के लिए, अब बहुत मुश्किल हो चुका है। यह और बात है कि अल्लाह चाहे तो हिदायत दे दे, फिर उसको आपकी दुआ की भी ज़रूरत नहीं है अगर वो हिदायत देना चाहे तो। तो हमारी ज़िम्मेदारी कहाँ गई फिर? अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं लअनल्लाहु सारिक़, अल्लाह की लानत हो चोर पर, अल्लाह की लानत हो चोर पर। ये ऐसा काम है जो लानत का हकदार है। आप बच्चों को सिखाइए कि ये चीज़ सही नहीं है, ये चीज़ गलत है, चोरी नहीं करते हैं। चोरी की डेफिनेशन लोगों को मालूम नहीं होती है। बग़ैर इजाज़त के किसी की चीज़ को ले लेना कि अगर उसको मालूम हो जाए तो नाराज़ होगा, इसको चोरी कहते हैं।
क्या आपने किसी से पूछा ही नहीं, उठा के ले लिया। और अब अब्बू गए मस्जिद में नमाज के लिए, देखा चप्पल मेरी चोरी हो गई और गुड्डू हाथ पकड़े ठहरा है उनका। अब बाप देख रहा है कि इसमें से कौन सी मेरी चप्पल की तरह सिमिलर है या कौन सी अच्छी है, बहुत ज़्यादा है उसकी अगर हिम्मत हौसले ज़्यादा हो तो, देखता है कि मेरे साथ जुल्म हुआ है, मेरी चप्पल चोरी गई है, अब मैं लूँगा तो सबसे अच्छी लेके जाऊँगा। अब पहन रहा है, बेटा अगर अब ये अपनी नहीं है, चल चल मेरी गई, मैं क्यों छोड़ू किसी को, लेके आया। वो भी ये सीखेगा, वो स्कूल में ये करेगा, वो बाहर ये करेगा, किसी के निकाह में चला जाएगा, उनका दहेज चुरा के लेकर आएगा। तो आप बच्चे को सही तरबियत दो, उसको चोरी चोरी से उसको मना किया जाए, कोई भी चीज़, छोटी चोरी क्यों ना हो, कागज़ क्यों ना हो, उसको मना किया जाए, कोई चीज़ नहीं, एक भी चीज़ नहीं। तिनका भी अगर चोरी करके लाता है तो तिनका बेकीमत है, लेकिन चोरी की आदत गलत है, उसको आप तलकीन करें। इसी तरह से चौथी चीज़ है कि लड़के आपस, बच्चे आपस में लड़ते हैं, और एक घर में ज़्यादा बच्चे हैं तो फिर नूरुन अला नूर आपस में। और अगर आदमी गरीब हो, एक चीज़ लेकर आया तो ये भी लेगा, वो भी लेगा, खिलौने कितने लाया आदमी, बच्चे चाहते हैं मेरा अलग होना चाहिए, एक खिलौना आपके पास है, वो कहेगा मुझको भी चाहिए, मुझको भी चाहिए, मुझको भी चाहिए। तो आपस में लड़ते हैं, कभी खेल में लड़ते हैं कि अगर खेल में एक के साथ में जो है मौका उसका नहीं मिला खेलने का, आपस में लड़ते हैं, हारने वाला जीतने वाले की पिटाई करता है। इस तरह से बच्चे आपस में लड़ते हैं। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, ला तबागदु वला तहासदु वला तदाबरु वकूनु इबादल्लाहि इख्वाना, आपस में एक दूसरे से बुग्ज मत रखो, कीना कपट मत रखो, वला तहासदु और दूसरे की नेमत पर उससे हसद मत करो, जलन मत करो, जलसी नहीं होना चाहिए, एनवी नहीं होना चाहिए, वला तदाबरु और एक दूसरे से ताल्लुक़ कता करके उसको पीठ मत दिखाओ, वला तदाबरु पीठ दिखा के निकल जाना, बात बंद कर देना, ऐसा मत करो, बल्कि तुम सब के सब आपस में इबाद अल्लाह, अल्लाह के बंदे और भाई बन जाओ। बच्चों को सिखाया जाए, अगर बड़ा छोटे को मारता है, छोटा बड़े के साथ बदतमीज़ी करता है, उसको बुलाओ, आप ये कौन है, मेरा भाई है, वो कहता है मेरा भाई है, ये बड़ा भाई है, तो इसके साथ बदतमीज़ी कर सकता है, अच्छी बात है नहीं, अगर ये तेरे साथ बुराई करे तो उसको अच्छा लगता है नहीं, उसको समझाया जाए, दोनों बच्चों को सिखाया जाए कि तुम आपस में भाई हो, बल्कि बस्ती के भी बच्चे हैं, अगर पड़ोस की भी बच्चे अगर लड़ते हैं तो कहा जाए तुम लोग आपस में इस्लामी भाई हो, तुमको लड़ना नहीं चाहिए, लड़ने से कुछ फ़ायदा होता है, आप उसको पूछो क्या फ़ायदा होता बताओ, तूने इसको मारा, इसने तुझको मारा, इसने तुझको काटा, तूने उसको काटा, उनके अपने अपने तरीके होते हैं लड़ने के, कपड़े फाड़े, ये किया, क्या फ़ायदा हुआ, उसको समझाइए आप। और कभी अगर नहीं मानता है, शरारत करता है, तो डांट भी सकते हैं, इस पे भी नहीं मानता है तो उसको सज़ा दे सकते हैं। तो आप बच्चों को तरबियत इस तरह से कीजिए, आपस में मोहब्बत का सलूक, इकराम का सलूक उनको सिखाया जाए बच्चों से। इसी तरह से बच्चों में गाली की आदत पैदा होती है, और अक्सर ये मीरास में उनको बाप से मिलती है, ज़िंदगी ही में, घर में बीवी से अगर कुछ गलती हो गई, बाप की ज़बान से फूल झड़ना शुरू हो जाते हैं, और बीवी भी किचन में अपने अपने तौर पर कुछ आहिस्ता आहिस्ता कहती रहती हैं, बर्तन पटकते पटकते। अब बच्चे उधर भी देखते हैं, इधर भी देखते हैं कि अच्छा ये चल रहा है इनका, वो सीखते हैं, गुस्से में आके बाप इनको भी कभी गाली दे देता है, वो सीख लेते हैं। बच्चों को स्कूल में जाते हैं, दूसरी फैमिलीज़ के बच्चे आते हैं, अगर वहाँ दीनदारी का माहौल नहीं है, उनसे गालियाँ सीख लेते हैं, रास्ते पर चलते चलते किसी से गाली सीख लेते हैं। तो बच्चों को आप ये बताएं कि गाली देना बुरी बात है, और गालियों से उनको बचाया जाए, उनको समझाया जाए कि ज़बान अच्छी रखी जाए, चाहे झगड़ा हो लेकिन ज़बान गंदी नहीं होना चाहिए। बच्चों को इस बात की तलकीन की जाए कि झगड़ा भी अगर होता है, झगड़ा भी नहीं करना चाहिए, लेकिन अगर झगड़ा भी हो जाए तो फिर घटिया बनकर झगड़ा नहीं करना चाहिए, झगड़ा भी शराफत के साथ करना चाहिए। उनका लेवल आप ऊँचा करें, उनको अखलाक आप सिखाएं, और ये मुश्किल नहीं है, बच्चे बन सकते हैं, वैसे आपको करना चाहिए वैसा। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, सिबाबुल मुस्लिम फुसूक, मुसलमान को गाली देना गुनाह है, मुसलमान को गाली देना गुनाह। इसका ये मतलब नहीं कि आप गैर मुस्लिम को गाली दे सकते हैं, या मुस्लिम माशरे के अतबार से बताया गया है कि मुस्लिम माशरे में एक मुसलमान जब दूसरे मुसलमान को गाली देता है तो ये नेकी नहीं गुनाह है, और ये लाइट नहीं है कि गाली देना ऐसा कोई सीरियस बात थोड़ी है, ये बहुत सीरियस है, इसीलिए आपने बताया ये गुनाह है, ये खुद एक गुनाह है। तो अल्फा और गुनाह ऐसा है कि गाली देने से आदमी का किरदार घट जाता है, और दूसरे के दिल में उसकी मोहब्बत कम हो जाती है। उसको ये समझाया जाए
कि तुम्हारा लेवल घट जाएगा, तुम चाहते हो तुम्हारा लेवल घटे, तुम्हारी इज्जत कम हो? बोलेगा नहीं, लोगों के बीच में तुम लोगों को मालूम पड़ेगा कितना बुरा लगेगा उनको, और तुम इसको गाली दोगे तो इसके दिल में तुम्हारी मोहब्बत कम हो जाएगी, तुमको चाहिए ऐसा नहीं, तो फिर गाली मत दो, उसका दिल टूटेगा, उसका दिल टूटेगा, वो तुम्हारे साथ मोहब्बत नहीं करेगा, दोस्त ही नहीं रखेगा, तुम चाहते हो ये बिछड़ जाए तुमसे दोस्त तुम्हारा भाई तुम्हारा नहीं, तो उसको समझाया जाए। इसी तरह से छठी चीज़ बड़ों से बदतमीज़ी। जब थोड़ा इतना बड़ा हो जाता है 10 11 12 साल का, बल्कि उससे भी पहले से बच्चा बदतमीज़ी करने लगता है, और माँ बाप अगर उसको डांट दें तो उल्टा बोलना शुरू करता है, और अक्सर उसकी ज़बान से ऐसा होता है अगर ऐसा मत किया कर, आप तो करते ऐसा, इस तरह का जो है बड़ों के साथ में, कभी मेहमान घर में आए उनके साथ में बदतमीज़ी का मामला उसका होता है, उनके साथ भी कभी मजाक कर लेता है बच्चा, बड़े अगर उसके साथ मजाक करें तो ये जवाब में उनके साथ मजाक कर लेता है, तो बच्चों में बदतमीज़ी इस तरह से पैदा होती है। कभी कोई डांट दे उसकी गलती बताए, जैसे कोई आया बाहर से, चचा आए या नाना दादा जो भी हैं उसके आए, और उन्होंने कहा क्यों बेटा ऐसा नहीं करता है तो ऐसा करता है, ये उल्टा उनको भी कुछ भी बोलते हैं। तो बड़ों से बदतमीज़ी से पेश आना, या कभी टीचर्स के बारे में होता है, स्कूल के अंदर टीचर्स पढ़ाते हैं, अब बच्चे उनका मजाक उड़ाते हैं, पलट के टीचर जैसे लिख रहा है पीछे से हंसना शुरू, पलट के देखता तो सब चुप, कौन कल्प्रिट है मालूम नहीं, लेकिन फिर पलटता है फिर हंसना शुरू करते हैं। कोई टीचर को कुछ नाम से पुकारता है, कोई क्या करता है, कोई टीचर की गैर मौजूदगी में घर पर आके कहता हमारे टीचर तो ऐसे हैं, माँ बाप भी हंसते हैं, लेकिन वो क्या सिखा रहे हैं उसको, बड़ों की तमीज़ नहीं करना चाहिए, और चलता है, वी कैन टॉलरेट दैट, हमको चलता है कोई मसला नहीं, आप फौरन डांटें टीचर के बारे में ऐसा बदतमीज़ी कभी नहीं करना, वो उस्ताद है तुम्हारे क्या समझता है तू, ऐसा उसको समझाना, वो समझेगा अच्छा ऐसा है क्या, वरना आप अगर टीचर के सिलसिले में हंस रहे हैं घर पे उसकी बातें सुनकर, और उसका टीचर का मजाक और उसके बारे में गलत बातें बोल रहा है, बदतमीज़ी कर रहा है, वो स्कूल में जाके अपने दोस्तों के सामने आपकी बदतमीज़ी करेगा, तो आपको चाहिए कि बड़ों की बदतमीज़ी आप कभी बर्दाश्त न करें, चाहे वो बड़े आपके ज़ाती दुश्मन हों, क्योंकि उसको आप एक गलत चीज़ सिखा रहे हो, उसकी ज़िंदगी में गलत चीज़ आ रही है, आज दुश्मन के साथ करेगा कल दोस्त के साथ भी करेगा, आज पराए के साथ कर रहा है कल अपनों के साथ भी करेगा, तो बड़ों की बदतमीज़ी बच्चों में नहीं आना चाहिए, इसका भी ख्याल रखा जाए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं लैसा मिन्ना मन लम यरहम सगीरना वयुक्किर कबीरना, वो हम में से नहीं है जो हमारे छोटों पर रहम न करे और हमारे बड़ों की तौकीर न करे, हमारे बड़ों का रिस्पेक्ट न करे, उनका मकाम न जाने, इसको इमाम तिरमिज़ी ने रिवायत किया है। इसी तरह से सातवीं चीज़ जो है ये बच्चों में दूसरी कौमों की मुशाबहत पैदा होती है, क्योंकि हम एक ऐसे मुल्क में रहते हैं जिसमें तरह तरह के लोग हैं, अलग अलग दीन धर्म के मानने वाले लोग हैं, उनका अपना एक कल्चर है, उनकी अपनी ईदें हैं, उनके अपने त्यौहार हैं, और उनका एक लाइफस्टाइल है, उनका एक जीने का अंदाज़ है। अब हमारा बच्चा, जाहिर बात है कि हमारी जो भी सोसाइटी में हम रहते हैं उसमें ऐसे लोगों से उसका सबका पेश आएगा, कभी पड़ोस की वजह से, और कभी स्कूल की वजह से, कभी मीडिया की वजह से, तो बच्चे में वो चीज़ें आना एक बिल्कुल ही यानी वाज़े चीज़ है, ऐसा होता है, वो सीख सीख के आएगा बहुत सारी चीज़ें घर पे, स्कूल में बहुत सारी चीज़ें ऐसी होती हैं, बर्थडे मना रहे हैं, अब स्कूल में किसी बच्चे का बर्थडे मनाया जा रहा है, ये घर पे आ जाएगा अब्बू मेरा बर्थडे कब है, मैं कब पैदा हुआ, बताएगा ये तारीख को पैदा हुआ, कहते हमारे बच्चे जो हैं वो बर्थडे मनाते हैं, फलां हमारी क्लास में आज फलां का बर्थडे था, मेरा जब बर्थडे होगा तो मैं भी मनाऊँगा, मैं भी केक ले जाऊँगा, मैं भी बिस्किट्स चॉकलेट्स वगैरह ले जाऊँगा स्कूल में। बहुत सारे माँ बाप जाने दो क्यों इससे बहस करो, मेरे पास उतना टाइम नहीं है, हाँ ठीक है ये ले पैसा जाओ करो जो करना है। बच्चों से जान छुड़ाने के लिए हम बच्चों को गलत चीज़ों की तरफ धकेल देते हैं, उसको सब काम रोक के आप कहीं इधर आओ बैठो बैठो इधर, बर्थडे मनाना अच्छी बात नहीं है, इसलिए कि इस्लाम में नहीं। अब वो जो क्वेश्चन आपको पूछेगा आपके उसके पास आंसर होना चाहिए, वो कुछ भी पूछ सकता है, उसके जहन में जो सवाल पैदा हो रहा है वो पूछेगा, आपके पास जवाब नहीं आपको नहीं मालूम, आपके पास जवाब नहीं है आप उसके सवाल को बर्बाद मत करो, आपको नहीं मालूम, और किसी लायक आदमी से उसका जवाब आप दिलवाओ, उसको आप उसको समझाओ, ये हम नहीं करते हैं, क्यों नहीं करते हैं, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमको मना किया है, क्यों मना किया, इसलिए कि गलत बात है, क्यों गलत है, अल्लाह ने मना किया है, अल्लाह को पसंद नहीं है, अच्छा ऐसा अल्लाह को क्यों पसंद नहीं है हम नहीं जानते, जो चीज़ अल्लाह को अच्छी होती अल्लाह को पसंद होती, जो बुरी होती अल्लाह को पसंद नहीं होती, हमारी जितनी बुराइयाँ अल्लाह ने उसे हमको मना किया, देखो बेटा शराब है
शराब पीने से नुकसान होता है ना, हाँ, इसलिए अल्लाह ने मना किया। देखो जुआ है, गाली देना है, मारपीट करना है, बुरा है ना, हाँ, तो अल्लाह सारी बुरी चीज़ों को मना करता है, तो ये भी चीज़ बुरी है, इसलिए अल्लाह ने मना किया है। अल्लाह जो मना करता है वो बुरा होता है, उसको एक्सप्लेन करने आना चाहिए हमको। तो बच्चों को हम दूसरी कौमों की मुशाबहत से रोकें, कि कभी वो आजकल स्कूलों में बहुत चलता है, फ्रेंडशिप बैंड बांध रहा है लड़का लड़की का, लड़की लड़के की, टीचर्स भी करवा रहे हैं, बांधो तुम दोनों बाजू बाजू वाले फ्रेंडशिप बैंड्स, और फिर बर्थडेज, और फिर क्रिसमस, और फिर न्यू ईयर, और फिर न जाने कितने ऑल फॉल, जितनी भी चीज़ें हैं वो सारी बच्चे सीखते हैं। आग जलाने का त्यौहार आया, उसके पीछे पड़ गया, मुझको भी चाहिए, उसको बताइए देखो इससे पैसे बर्बाद होते हैं, इससे आग लग सकती है, बहरा भी हो सकता है, नुकसान भी जल भी सकता है, कुछ भी हो सकता है, नहीं करना चाहिए। देखो फलां जगह एक्सीडेंट हुआ, फलां जगह हुआ, फलां जगह हुआ, आपके पास उसके लिए मवाद होना चाहिए। ये बच्चों को संभालना कोई मामूली चीज़ नहीं है, उसको जिम्मेदारी जो आदमी नहीं समझता है वैसे ही बच्चे बड़े अपने आप हो जाते हैं। देखिए पेड़ है, बच्चा है, आप उसको छोड़े रखें तो बड़ा तो होने वाला है, उसका जैसा टाइम जा रहा है काउंटर उसका बड़ा होता जा रहा है वो, आप उसको बड़ा खींच के नहीं कर सकते, छोटा दबा के नहीं कर सकते आप उसको, वो बड़ा होगा। आपको उसको वक्त गुजरते गुजरते उसको उस वक्त में उसको सही चीज़ दे देना है, ताकि वो सही बड़ा हो, गलत बड़ा ना हो। तो ये भी चीज़ है, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, लैस मिन्ना मन तशब्बह बिगैरिना, वो हम में से नहीं है जो हमारे अलावा दूसरी कौमों का तौर तरीका अपनाएं। ला तशब्बह बिल यहूदी वला बिन नसारा, यहूद का तरीका मत अपनाओ, यहूद की मुशाबहत मत करो, और न नसारा की, ईसाइयों की मुशाबहत करो। अक्सर इनके त्यौहार उस ज़माने में अरब में लोग उसके पीछे पड़ जाते थे, हमारे यहाँ दूसरी भी कौमें हैं, मुशरिकीन भी हैं, तो हम उनके तौर तरीक़ों से बचें, हमारे इस्लामी तर्ज हयात को हम अपनाएं, इस्लामी तर्ज हयात को हम अपनाएं। तो ये सातवीं चीज़ है। इसी तरह से आठवीं चीज़, लड़के लड़कियों के लिबास के एतबार से एक दूसरे का लिबास पहनना। बाद लोग ऐसे होते हैं अजीब गरीब, उनको लड़की नहीं होती तो लड़के ही को लड़की के कपड़े पहना कर आराम पूरे कर लेते हैं, ऐसा नहीं करना चाहिए। आप उसकी आइडेंटिटी उससे छीन रहे हैं, उसको मेंटल कॉन्फ्लिक्ट उसको आप दे रहे हैं, उसकी उसके लिए बहुत नुकसानदेह, साइकोलॉजिकली उसके लिए बहुत बड़ा नुकसान ही हो सकता है। किसी की आइडेंटिटी उससे छीनना बहुत बड़ी गलती है, इसीलिए इस्लाम में एक इंसान उसका नसब बदलना बहुत बड़ा गुनाह है, उसका नसब आप नहीं बदल सकते। बहुत सारे लोग गोद लेते हैं बच्चों को, उसको नाम ही बदल दिया बाप का, उसकी आइडेंटिटी आप उससे छीन नहीं सकते, उसके बाप का उस पर हक है और उसका हक है कि वह जाने मैं किसकी औलाद हूँ। आप उसका नाम बदल दिए पूरी, आपने उसकी जीनियोलॉजी बिगाड़ दी आगे की, उसका पूरा नसब आपने ख़राब कर दिया। तो बच्चों की आइडेंटिटी बाकी रखें, लड़की लड़की है, लड़का लड़का है, अल्लाह ने दोनों को अलग पैदा किया है, दोनों के लिए ज़हनी एतबार से, जिस्मानी एतबार से, दीनी एतबार से, दुनियावी एतबार से फ़र्क हैं, इनको मान के चलना पड़ेगा। बहुत सारे लोग फेमिनिज़्म से मुतासिर होकर लड़का लड़की में हम कोई भेदभाव नहीं करते हैं, आप क्या कर रहे हैं, भेदभाव नहीं करते हैं, लड़की की निक्का निकाह लड़की से करेंगे आप, लड़के का लड़के से करेंगे, क्या करेंगे उसको, आपको लड़का मान के चलना पड़ेगा, इसको लड़की मान के चलना पड़ेगा। तो उनकी जो आइडेंटिटी आप उनसे नहीं छीनें, इसलिए लड़कियों को बहुत सारा आज फैशन चल रहा है कि लड़कियां लड़कों के कपड़े पहन लेती हैं, एकदम टाइट टी शर्ट है, एकदम जीन्स हैं, और बाद में जाने के बाद में जब बड़ी होती है तो अब चूँकि उसकी आदी हो चुकी है, अब वो उतरता नहीं है, अब बाप के सामने से जाएगी तो बाप उसको निगाह भर के मेरी बेटी है देख भी नहीं सकता है, क्यों इतने तंग कपड़े पहनी हुई, बाप को भी शर्म आ रही है लेकिन उसको नहीं आ रही है, क्यों, फैशन है, और बचपन से तो आप ही ने पहनाया उसको, आप बचपन से लड़की को लड़की की तरह कपड़े पहनाए, थोड़ी सी बड़ी होने लगे आप उसको हिजाब की तलकीन करें, उसको बड़ों में आने से रोकें, मना करें मर्दों के सामने आने से, थोड़ी बड़ी होने लगे आप उसको बताएं देखो ऐसा होता है, और ये माँ का काम है, ये माँ बच्चियों को समझाए, पर्दा दुपट्टा सर पे नहीं है, बिल्कुल नीचे नहीं जाना, बाहर जाओगी तो दुपट्टा सर पे होना चाहिए, इस तरह से लिबास होना चाहिए, ऐसा लिबास नहीं होना चाहिए, बात ऐसा नहीं करते हैं ऐसा करते हैं, लड़कों जैसा एकदम टॉमबॉय बन के घूम रही है उसको आप समझा नहीं रहे, उसको समझाना चाहिए, बताना चाहिए उसको। तो लड़का लड़की इसका फ़र्क बाकी रहे, लड़कियों को आम तौर से लड़कों के कपड़े पहनाकर उनके तौर तरीके उनकी तरह करना एकदम, और आज ये समझा जाता है लड़की में डेयरिंग होना चाहिए, डेयरिंग होना चाहिए लेकिन बेहयाई नहीं होना चाहिए, डेयरिंग और बेहयाई में फ़र्क है, डेयरिंग में और बेहयाई में फ़र्क है, तमीज़ और अदब बच्चों में होना चाहिए, लड़की लड़की की तरह रहे, बात करने में आवाज़ उसका पिच उसका
जो भी अंदाज़ है उसके अल्फाज का इंतखाब, उसका लोगों के सामने आना जाना, उठना बैठना, बैठने का तरीक़ा, चलने का तरीक़ा, हर चीज़ उसकी सही होना चाहिए। उसकी निस्वानियत को आप ख़त्म ना करें, उसको लड़का ना बनाएं। बेटी तू आज बिल्कुल लड़के के बाजू बाजू होके रह, लड़के के बाजू होके इतना रहती है कॉलेज में, उसके बाद लड़के के पीछे चली जाती है, फिर माँ बाप की सालों की मोहब्बत बर्बाद हो जाती है, कुछ उसको पीछे वापस मुड़ के देखना भी पसंद नहीं करती है, वो अपने पीछे वो चिट्ठी छोड़ के जाती है फिर माँ बाप को। लड़कियों को आप लड़की बना कर रखें, इस्लामी आदाब उनको सिखाएं, ख़ास तौर से उनको गुफ्तगू के एतबार से, उनके मिजाज में हया और जिस्मानी एतबार से हिजाब, ये दो चीज़ें ख़ास तौर से लड़कियों के लिए आप याद रखें। लड़कों के एतबार से उनको भी आदाब हैं, उसका लिहाज आप रखें। तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, लैसा मिन्ना मन तशब्बहा बिर्रिजाल मिनन निसा वला मन तशब्बहा बिन्निसा मिनर रिजाल, वो हम में से नहीं है जो वो मर्द, वो औरत हम में से नहीं है जो मर्दों की मुशाबहत इख्तियार करे, और वो मर्द हम में से नहीं है जो औरतों की मुशाबहत इख्तियार करे। बहुत सारे नौजवान देखिए आजकल फैशन निकला है, कान में इस तरह से बालियाँ पहन लेते हैं, तो इस तरह की चीज़ें गलत हैं। बहुत सारे लोग इस तरह से कड़े पहन लेते हैं औरतों की तरह से, बहुत सारी चीज़ें मुशाबहत की इनमें आती हैं, तो मर्दों में और औरतों में बाहम मुशाबहत नहीं होना चाहिए। इसी तरह से नौवीं चीज़ इसमें यह है कि बच्चे नाच गाने और म्यूज़िक के शौकीन होते हैं, छोटे छोटे बच्चे भी होते हैं, म्यूज़िक बाज पड़ोस से भी आने लगे, नाचना शुरू कर देते हैं, माँ बाप को चाहिए कि वो बताएं बेटा ऐसा नहीं करते हैं, उसको मना करना चाहिए। घर में हमारे टेलीविज़न हो और म्यूज़िक चलती रहे और बाप खुद गाने सुनता है और माँ भी जो है खाना पकाते पकाते जो मोबाइल के अंदर म्यूज़िक सुनती है, बच्चे वो सुनेंगे, बच्चों की ज़िंदगी में वो चीज़ आएगी। घर में म्यूज़िक नहीं होना चाहिए, घर में म्यूज़िक, आज तो हाल ये है कि लोग मोबाइल में म्यूज़िक रखे हुए मस्जिदों में म्यूज़िक बजती है, म्यूज़िक नहीं होना चाहिए, बच्चों को नाच गाने से बचाया जाए, ख़ास तौर से स्कूल में भी होता है। घर में बाप दीनदार है, बच्चा और बच्ची भी खुद तंग कपड़े पहनकर स्कूल के फंक्शन में नाच रही है, आप बताइए कैसे हो सकता है, ये बच्चों को बिगाड़ना है। तो हम ऐसे किसी फंक्शन में अपने बच्चों को शरीक ना होने दें, बाप माँ बाप ध्यान भी नहीं देते हैं क्या हो रहा, बच्चा जा रहा है सब कर रहा है गलत गलत काम, हमको मना करना चाहिए। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, सौतान मलऊनान फिद दुनिया वल आखिरा मिज़मार इंद निअमतिन वरनत इंद मुसीबतिन। आपने फरमाया दो आवाज़ें दुनिया और आखिरत में मलऊन हैं, लानत की हकदार हैं, एक वो म्यूज़िक मौसीकी जो नेमत के वक्त खुशी के वक्त लोग म्यूज़िक बजाना शुरू करें, और दूसरी वो मातम की आवाज़ जो मुसीबत के वक्त हो। ये दोनों आवाज़ें अल्लाह को पसंद नहीं हैं, इन पर लानत है। खुशी के वक्त म्यूज़िक और गम के वक्त मातम, दोनों आवाज़ें अल्लाह को पसंद नहीं हैं। ये बाज़ार की रिवायत है और ये रिवायत हसन दर्जे की है। इसी तरह से दसवीं चीज़ जो है फहाशी और वायलेंस, जो टीवी की शक्ल में हमारे घरों का हिस्सा बना हुआ है, या ऐसे मकड़ी के जाले हैं जो अच्छे अच्छे झाड़ू से नहीं निकलते हैं, ये बहुत बड़ी मुसीबत है। माँ बाप जो हैं बच्चे माँ और बाप, बाप ने न्यूज़ के लिए लाया, अब घर में न्यूज़ के लिए रख दिया, अब वो कब न्यूज़ देखता है, उसको बेचारे को टाइम ठीक से मिलता भी नहीं है, लेकिन दिन भर बीवी भी देखती है घर के ऊपर टेलीविज़न में बहुत सारे सीरियल्स और न जाने फिल्में और क्या क्या, और फिर बच्चा भी आता है वो भी टीवी लेके बैठ जाता है, कभी मार पीट हो रही है उसके अंदर, कभी कत्ल हो रहा है, कभी बेहयाई उसमें आ रही है, लड़की देख रही है, लड़का देख रहा है, सब फैमिली मिलके देख रही है, उनके मिजाज में बेहयाई और अग्रेशन और वायलेंस कैसे नहीं पैदा होगा, होगा, क्योंकि जो बच्चा देखता है वो ऑडियो विजुअल इफ़ेक्ट आदमी के जहन को बहुत मुतासिर करता है। तो ये सारी चीज़ें, और उसमें जो रोल मॉडल दिखाए जाते हैं बच्चा वैसे बनने की कोशिश करेगा। आप उनके सामने अबू बकर, आपने सुना उनके सामने अबू बकर रदी अल्लाह तआला हज़रत उमर बिन खत्ताब, हज़रत उस्मान रदी अल्लाह तआला, हज़रत अली और बाकी सहाबा हैं, आप उनको रोल मॉडल के तौर पर पेश कर रहे ही नहीं उनके सामने, लेकिन आप टीवी उसको दे दिए, आपने सारे स्पोर्ट्समैन, सारे फिल्म स्टार और न जाने कितने बेहया किस्म के लोग, बेगैरत लोग, उन सब को देख रहा है, वो वैसा बनने की कोशिश करेगा। टेलीविज़न से अपने बच्चों को बचाएं, कंप्यूटर पर आप उनको एजुकेशनल प्रोग्राम दिखाएं, कोई मसला नहीं, ऐसे साइंटिफिक चीज़ें जो आपके बच्चे के लिए मुफीद हों आप बताएं, लेकिन गाने नाच गाना और फिल्में और इस तरह की बेहुदा चीज़ें आप उनको ना दिखाएं। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, अलैनु तज़नी वल क़ल्ब यज़नी फ़ज़ीन अलैन अन्नवर वज़ीन अल-क़ल्ब अत-तमन्नी। निगाह भी ज़िना करती है और दिल भी ज़िना करता है। ज़िना जिसको आप अडल्ट्री कहें, ये जो चीज़ है निगाह से भी होता है और दिल से भी होता है,
और आँखों का जिना देखना है, गंदी चीज़ों को देखना है, और दिल का जिना उन गंदी और बेहयाई की चीज़ों की तमन्ना करना है। ज़ाहिर बातें गलत बातें देखकर उसकी तमन्ना पैदा होगी, इसलिए कि दिल निगाह के ताबे होता है। लिहाजा आप बच्चों के दिल की हिफाजत करना चाहते हैं तो आप उनकी निगाहों की हिफाजत करें, अपने घर को गंदी चीज़ों से आप पाक रखें। ये चीज़ें बच्चों के सिलसिले में बुरी बातें हैं जिससे पाक करना चाहिए। इसी तरह से इख्तसार से कुछ और बातें मैं बताऊँगा। एक तरबियत बच्चे की करेंगे अगर हम, तो किन चीज़ों को याद रखना चाहिए, जो लोग तरबियत करते हैं उनको किन चीज़ों का लिहाज करना चाहिए। नंबर एक, तालीम में आसानी और रग़बत पैदा करें। आप पिटाई करके पढ़ा रहे हैं उसको, आपने खूब पीटा उसको, कहें पढ़ अब, आपने अपने अमल से उस इल्म से नफ़रत उसको पैदा कर दी कि मैं इसकी वजह से पिटा हूँ तो ये असल मुजरिम है। तो दीन का जो इल्म है, अगर आप पिटाई के साथ में उसको पढ़ा रहे हैं, का मतलब आप एक नेगेटिव फीलिंग और दीन का इल्म दोनों के अंदर हमेशा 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 जोड़ पैदा कर रहे हैं, तो जब भी दीन के इल्म का मामला आएगा वो नेगेटिव फीलिंग उसकी पैदा होगी। इस पर कई एक्सपेरिमेंट्स किए हैं साइकोलॉजिस्ट ने, चूहों के ऊपर और इंसानों के ऊपर, न जाने किसके ऊपर। उन्होंने बताया कि अगर एक रिएक्शन, एक शॉक दिया जाए चूहे को और फिर उसके साथ में एक ट्रीटमेंट उसकी की जाए, रिपीट इसको किया जाए बार बार, तो फिर वो उस शॉक के बगैर वो ऐसा करने लगता है। तो बच्चों को आप एक इमोशन उनका पैदा कर रहे हैं मार पीट के, फिर पढ़ो बोल रहे हैं उनको, तो ये उस इल्म से उनको नफरत होगी। या इतना मुश्किल बनाकर दीन की बातें उसके सामने पेश कर रहे हो कि वो समझ नहीं पाएगा। जैसे बच्चों का है ना, तो गुनाह करेगा ना अल्लाह जहन्नम में डाल देगा तुझको, पहले से ही अल्लाह के बारे में टेंशन पैदा कर दिया उसको। बजाय इसके आप कहें तो अच्छे काम करेगा ना अल्लाह बहुत इनाम देगा तुझको, क्या देगा, हूर देगा, उसको हूर बताने की ज़रूरत नहीं है। उसको आप क्या कहेंगे, आप बताएंगे उसको, तो उसको अल्लाह अच्छी खाने की चीज़ें देगा, अच्छा लिबास देगा, अच्छा घर देगा। उसकी जो जहनीत है उसके अतबार से आप बताएं। माँ बाप बाज़ अवकात उल्टी सीधी बच्चों को बताते हैं और उससे कन्फ्यूजन पैदा हो जाता है, उसको और भी कन्फ्यूजन पैदा होता है। तो आप वो चीज़ें उसको सिखाएं जो उसकी जहन में आने जैसी हैं। लिहाजा अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, यस्सिरु वला तुअस्सिरु वबशिरु वला तुनफ़िरु। यह हदीस बुखारी मुस्लिम में है। दो बातें बच्चों की तालीम में याद रखना चाहिए, तयसीर और तबशीर। बच्चों को जो भी बात आप समझाएं आसान करके समझाएं, एक दो ऐसे अंदाज में समझाएं कि उसका दिल उसकी तरफ अट्रैक्ट हो, उसको रग़बत हो, उसको नफ़रत नहीं बल्कि उसको रग़बत हो। इसीलिए अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, अल्लिमु वयस्सिरु वला तुअस्सिरु, सिखाओ इल्म सिखाओ और आसान करो, मुश्किल मत बनाओ। वइदा ग़ज़िब अहदुकुम फलियस्कुत, और जब तुम में से किसी को गुस्सा आए चुप हो जाए। आप बच्चे को बाद वक़्त होता है ऐसा, बहुत मोहब्बत और अरमान से बच्चे को सिखा रहे हैं, अब बच्चा उसको पढ़ने का इन्ना आतना कल का उधर, वो कुछ का कुछ पढ़ रहा है, एक बार दो बार, अब इसका बर्दाश्त नहीं हो रहा, खूब धुलाई की, मजाक करता है मेरे साथ, उसको नहीं आ रहा है पढ़ने, उसको नहीं आ रहा है, वो मजाक नहीं कर रहा है, अब इसको गुस्सा आ रहा है। तो गुस्सा जब आपको आए बच्चे को पढ़ाते वक्त में आप बर्दाश्त करें। ये उसूल यहाँ पर तालीम के सिलसिले में है कि मुअल्लिम को सब्र वाला होना चाहिए। नंबर दो, बच्चों के सामने गलत आदत आपकी ज़िंदगी में नहीं होना चाहिए। बहुत सारे लोग जो हैं सिगरेट पीते हैं और उससे बढ़ के बाद अवकात तो शराब भी पीते हैं लोग, आजकल तो वैसे भी बेहयाई आम है, इसलिए पहले जो छुप छुपा के गुनाह होते थे आज खुल्लम खुल्ला हो रहे हैं। तो आदमी सिगरेट पी रहा है, अब बच्चे के बारे में माँ ने बताया, आपने सुना फलां आए थे उन्होंने बताया ये स्कूल में फलां लड़के के साथ में सिगरेट पी रहा था, बुलाया उसको, सही है, पहले तो नहीं कहा बाद में कहा हाँ सही है, खूब धुलाई हुई, इतना गलत काम करता है, मेरी इज्जत तूने ये कर दी सब कुछ। और वो कह रहा आप पीते हैं तो आप खुद पीते हैं, अब उसकी हिम्मत नहीं बोलने की, लेकिन दिल में वो हर बार बोल रहा है, हर सेकंड पे बोल रहा है खुद पीते और मुझको मारते। जब आप पी के सिगरेट पी के गलत नहीं है तो मैं पी के क्यों गलत है, आपके पास क्या जवाब है उसका, आपके पास कोई जवाब नहीं है। तो गलत अमल हमारी ज़िंदगी में ना हो, हम गलत काम का नमूना उनके लिए ना बने, इसका एहतमाम करें, इसमें गालियाँ वगैरह सब आ जाती हैं। अल्लाह फरमाता था, मुरून अन्नास बिलबिर व तंसौना अनफुसकुम वअंतुम तत्लून अलकिताब अफला तअक़िलून, तुम लोगों को भली बात की तलकीन करते हो और ख़ुद अपने आप को भूल जाते हो, और तुम किताब पढ़ते हो, अल्लाह की किताब का इल्म तुम्हारे पास है, अंजाम तुम जान रहे हो, अफला तअक़िलून, क्या तुम अक़ल से काम नहीं लेते। ऐसा आदमी जो कहता कुछ है करता कुछ है, ऐसा आदमी अक़लमंद कहलाने का हकदार नहीं है। ऐसे माँ बाप अक़लमंद नहीं है जो बच्चों को अच्छी चीज़ सिखा रहे हैं
اور خود اس کے برخلاف عمل کر رہے ہیں۔ نمبر تین، بچوں کے ساتھ نرمی اور شفقت کا سلوک کرنا۔ ہٹلر بن کے آپ بچوں کو سدھار نہیں سکتے، بچوں کو شفقت کی ضرورت ہوتی ہے۔ دو میں سے ایک نتیجہ نکلتا ہے ہٹلر کا، جو گھر میں ہٹلر ہوتے ہیں دو میں سے ایک نتیجہ نکلتا ہے، یا تو بچے انفیریورٹی کمپلیکس کا شکار ہوتے ہیں، احساس کمتری، ہر بات میں ڈر لگتا ہے ان کو، اسکول میں جائیں گے ڈریں گے، یہاں جائیں گے ڈریں گے، تقریر کرنے ڈر جائیں گے، ان کے اندر ڈر بیٹھ جاتا ہے، مینٹالٹی ان کی ڈرپوک ہو جاتی ہے۔ ایک دو، یا پھر ان کے اندر بغاوت پیدا ہوتی ہے، ایک وقت تک وہ برداشت کرتے ہیں، کرتے کرتے ہیں اس کے بعد باغی ہو جاتے ہیں۔ تو آپ اپنے بچے کو ان دونوں بیماریوں سے بچانا چاہتے ہیں، بچے کو آپ شفقت دیں یہ ڈیفالٹ ہے، اور غلطی کرے تو سزا دیں، ہر وقت آپ اس کے اوپر جلاد بن کے رہیں یہ صحیح نہیں ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، من لا یرحم لا یرحم، جو رحم نہیں کرتا ہے اس پر رحم نہیں کیا جائے گا، جو مخلوق پر رحم نہیں کرتا، بچوں پر، بندوں پر رحم نہیں کرتا، اللہ اس پر رحم نہیں کرے گا۔ آپ فرماتے ہیں، المؤمن مؤلف، مؤمن محبت کرنے والا ہوتا ہے، انسیت والا ہوتا ہے، لوگوں کو مانوس کرتا ہے، خود مانوس ہوتا ہے۔ ولا خیر فی من لا یألف ولا یؤلف، اور اس میں کوئی بھلائی نہیں جو نہ دوسروں سے انسیت رکھتا ہے نہ دوسرے اس سے انسیت رکھتے ہیں، یعنی جس میں دوسروں سے محبت کرنے کا، ان کے قریب ہونے کا، ان کو قریب کرنے کا معاملہ نہیں ہے، ایسا آدمی اس میں کوئی بھلائی نہیں ہے۔ تو بچوں کو آپ اپنے قریب کیجئے۔ بہت سارے ماں باپ تو ایسے بھی ہوتے ہیں کہ بچوں کو یاد نہیں ہوتا ہے کہ کب انہوں نے ہم کو پیار کیا تھا، کیوں؟ بہت بزی رہتے ہیں۔ آپ ٹائم نکالیے، بچہ آپ کے پاس آ کے کھڑا دیکھ رہا ہے، آپ فائل میں کام کر رہے ہیں، بہت بزی ہیں آپ، وہ چپ آپ کے پاس کھڑا ہے، آ کے آپ فائل بازو رکھو اس کو ادھر، وہ آپ کے پاس چل کے آئے گا، کیا مسکرائے گا، اس کو معلوم ہے کچھ ابھی ہونے والا ہے، آپ اس کو اپنے سے لپٹا لو، نہیں کر سکتے، کتنے منٹ جاتے ہیں اس میں۔ میرا پیارا بچہ بڑا ہو کے دیندار بنے گا، بڑا ہو کے قرآن پڑھے گا، بڑا ہو کے دعوت دے گا دین کی، آپ ایسا اس کو بولے گا کتنا خوش ہوگا، کرے گا نا بیٹا ایسا، ہاں کروں گا بولتا، آپ اس کو پروگرام کر رہے ہو۔ اس کو شفقت کے ساتھ جب آپ کو اس چیز سکھاؤ گے، اس کو اس چیز سے بھی محبت ہوگی۔ محبت کے ساتھ جب کوئی چیز سکھائی جاتی ہے، اس چیز سے بھی محبت ہوتی ہے۔ تو یہ چیز آپ اس کا اہتمام کریں۔ اسی طرح سے چوتھی چیز اس میں یہ ہے کہ بچے کی جو جائز ضروریات ہیں آپ ان کو پورا کریں۔ بچے کو اسکول میں ٹیچر نے اتنا اتنا چیز لانے کے لیے کہا، یہ نوٹ بک، وہ نوٹ بک، اور واقعی وہ پڑھ رہا ہے، وہ جھوٹ نہیں بول رہا ہے، آپ اس کے ساتھ میں کہیں نہیں جا، بول دے جا کے نہیں دیں گے ہم، آپ اس کی ضرورت پوری نہیں کر رہے، وہ جا کے شرمندہ ہوگا، وہ کیا بولے گا اسکول میں جا کے، سارے بچوں کے پاس وہ چیز ہے، اس کے پاس نہیں ہے، وہ جا کے بول سکتا ہے ہمارے والد صاحب نے کہا نہیں، ٹیچر اس کی دھلائی کرے گی، ٹیچر اس کی پٹائی کرے گا، والد صاحب کی تو نہیں کر سکتے، وہ اس کی پٹائی کریں گے۔ اب اس کے اندر دوسرے بچے ہنس رہے ہیں اس کے اوپر، نفرت کس سے پیدا ہوگی؟ باپ سے، ماں سے، ان کی وجہ سے سب کے سامنے میری فضیحت ہوئی، ان کی وجہ سے میں نے مار پیٹ سہا، تو اس کے دل میں جو ہے شکایت بلکہ نفرت پیدا ہوتی ہے، پھر چوری وہ سیکھتا ہے۔ جب ضرورت بچے کی واقعی ضرورت ہوتی ہے، اس کو اندر سے لگتا ہے واقعی ضرورت ہے، جسٹیفائیڈ ہے بالکل، لیکن ماں باپ پوری نہیں کر رہے ہیں، تو میرا حق ہے میں چوری سے حاصل کروں گا اس کو، یہاں سے چوری وہ سیکھتا ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، کفا بالمرء اثمن ان یضیع من یقوت، آدمی کے گناہ کے لیے اتنا ہی کافی ہے کہ جن کی ذمہ داری اس پر ہے، وہ جن کے خرچ کی ضروریات کی ذمہ داری اس پر ہے، وہ اس کو برباد کر دے۔ اس حدیث کو امام احمد وغیرہ نے روایت کیا ہے۔ نمبر پانچ، بچوں کو کوئی چیز دینے میں، عطا اور انعام میں، اور ان کی ضروریات یا ان کی چیزیں دینے میں ان کے ساتھ انصاف کرنا، عدل کرنا۔ آپ ایک بچے کو، آپ کا بہت پیارا چھوٹا گڈو ہے، آپ اس کو چاکلیٹ لائے، اور باقی دوسرے بچے کہا نہیں یہ گڈو کے لیے لایا ہوں میں، وہ کہیں گے ہم کون ہیں پھر، یہ بچہ آپ کا ہے اور ہم لوگ نہیں ہیں، پہلے تو ہم سے بہت پیار کرتے تھے، جب سے یہ آیا اسی کے دیوانے ہو گئے بالکل۔ ان کے دل میں باپ سے بھی نفرت پیدا ہوگی اور دوسرے سے بھی نفرت پیدا ہوگی۔ ایک بچے کو دے کر دوسرے کو نہیں دینا، ان بچوں کو ایک دوسرے کا دشمن بنانا ہے۔ اور آپ بھی اس کے بعد کتنا ہی ترانہ کیوں نہ گائیں ان کے سامنے، بھائی بھائی بنو، محبت کرو، کچھ نہیں چلتا ایسا، آپ نے خود ان کے درمیان ناانصافی کر کے نفرت کا بیج بویا ہے، وہ بعد میں بھی ویسے ہی بیج پیڑ بن جاتا ہے۔ تو بچوں کے درمیان انصاف کریں، ان کو دیں، اس کو بھی لایا، اس کو بھی لایا، ایک چیز اس کو لایا تو ایک چیز اس کو بھی لایا، پیسہ زیادہ خرچ ہوتا ہے لیکن نقصان کم ہوتا ہے، بچے کا بگڑنا بڑا نقصان ہے، پیسے کا کم ہونا چھوٹا نقصان ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، فَاتَّقُوا اللَّهَ وَاعْدِلُوا بَيْنَ أَوْلَادِكُمْ، اللہ سے ڈرو اور اپنی اولاد کے درمیان انصاف کرو، عدل کرو، ان کے درمیان عدل کرو۔ نمبر چھ،
बच्चों से न सिर्फ चीज़ों में अदल करना चाहिए बल्कि बच्चों से सुलूक में भी अदल करना चाहिए। ये बहुत कम लोग जानते हैं कि इंसाफ और अदल का मामला ट्रीटमेंट में भी होता है, सुलूक में भी होता है। इसीलिए अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के एक सहाबी अनस इब्ने मालिक कहते हैं कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास एक आदमी आपके साथ था, काना मा रसूलिल्लाहि सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रजुल फजाअ इब्न लहू फक़ब्बलहू व अजलसहू अला फख़्ज़िही। उस आदमी का बेटा आया और उसने उस बेटे को करीब किया, उसको प्यार किया, चूमा और अपनी गोद में बिठा लिया। ثم جاءت بنت له فأجلسها إلى جنبه। फिर बेटी आई, उसने बेटी को प्यार भी नहीं किया और गोद में भी नहीं बिठाया बल्कि बाजू में बिठा दिया। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दोनों चीज़ें देखी, आपने कहा फ़हल्ला अदलता बैनहुमा, तूने दोनों के दरमियान अदल क्यों नहीं किया। मालूम यह हुआ कि अदल सिर्फ नेमत और अता में नहीं बल्कि अदल सुलूक में भी होता है। बच्चों के साथ सुलूक में भी इंसाफ करना चाहिए। एक बच्चे से आप कहें ये मेरा बेटा बड़ा हो कि मेरा नाम रोशन करेगा और दूसरा खड़ा देख रहा है, मैं मुझको प्यार नहीं करते, आप खामोशी से देख रहा है, आपने उसको नहीं किया करीब, चुपचाप चला जाएगा अपने काम में रहेगा, तू तो बड़ा है। नहीं, उसको भी आप करीब कीजिए, ये भी मेरा बच्चा, ये तो मेरा बड़ा बेटा है, उसको भी अच्छा लगेगा, हाँ मुझको भी कहा कुछ। बच्चों में सुलूक में भी आप अदल करें, बल्कि ये बाज़ औक़ात बेटा बेटी में मसला बढ़ जाता है, ये मेरा बेटा है, मेरा राजा बेटा है और ये कौन है, ये तो बेटी, ये पराए घर की है, वो सोचती मैं कमतर हूँ। बच्चों को ये सेंस आप ना दें, उनकी ज़िंदगी आप ख़राब करते हो। तो ये छठी चीज़ याद रखने की। नंबर 7, जासूसी। बहुत से माँ बाप इतने ज़्यादा मोहतात होते हैं, बच्चों की खैरख्वाह होते हैं कि बच्चों को खुद बिगाड़ देते हैं। लेट हो गया बच्चा स्कूल से, कहाँ था, एक्स्ट्रा क्लास था, झूठ बोलता है, ये कोई टाइम है एक्स्ट्रा क्लास का, आप किसी को ही पूछो, मुझको किसी को पूछने की ज़रूरत नहीं, मैं खूब जानता हूँ। फिर किसी को उसके पीछे लगा दिया जासूसी के लिए, फलाना लड़का, फलाना दोस्त, फलाना भाई, वो जाके देखता है, हाँ पढ़ रहा, आके बोल रहा, वो देख रहा है मेरी जासूसी चल रही है। जिसकी जासूसी होती है वो कानून तोड़ता है, वो कहता अच्छा मैं भरोसे के लायक नहीं, इतना मेरे पीछे जासूस, ठीक है मैं धोखा दे के बताऊँ तो पकड़ के बताओ। फिर वाकई वैसा करता है वो, और उसके दिल में नफ़रत पैदा होती है और उसके सिलसिले में उसके दिल में गुनाह करने का जज्बा पैदा होता है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं अरिदु अनिन्नास, लोगों को नज़रअंदाज करते रहो। अलम तरा अन्नका इनिब्तगै तर्रीबत फिन्नास अफसदतहुम, क्या तू नहीं जानता है कि जब लोगों के पीछे तू जासूसी करने लग जाए और शक की पैरवी करने लगे, शक की बुनियाद पर उनके साथ जासूसी का मामला करे, तो तू खुद उनको बिगाड़ देता है, तू नहीं जानता है। औ कित तुफसिदुहुम, या कम से कम बिगाड़ के एकदम किनारे तक पहुंचा देता है। तो हम बच्चों को खुद बिगाड़ते अपनी जासूसी करके, उन पर भरोसा करना चाहिए। हाँ वाकई अगर कोई बात मालूम होती है तो वाकई उसका मुआखजा किया जा सकता है, एकदम अंधा भरोसा भी ना हो और एकदम जासूसी भी ना हो, उनके बीच में आदमी को रहना चाहिए, फिक्र भी करे और उनकी बात का भरोसा भी रखे। नंबर 8, इस्लाह में देरी नहीं करना चाहिए। बिगाड़ देख रहे हैं और कह रहे हैं बच्चा है, वो बच्चा उस चीज़ का जब आदी हो जाएगा बाद में वो चीज़ नहीं निकलेगी, जैसी कोई गलती दिखाई देती है फ़ौरन उसकी इस्लाह करना चाहिए, पिटाई से नहीं बल्कि समझाने से। आप फरमाते हैं सलासतुन कद हर्रम अल्लाहु अलैहिमुल जन्नह, 3 लोग हैं अल्लाह ने इन पर जन्नत को हराम कर दिया है। मुदमिनुल खम्र वल आक वद्दयूस अल्लज़ी युक़िरु फी अहलिहिल खबथ, एक वो है जो शराब में धुत रहता है, शराब में मस्त रहता है। दूसरा वो है जो माँ बाप से बदसलूकी करता है, रिश्ता तोड़ता है। और तीसरा वो आदमी है दयूस, बेगैरत किस्म का आदमी, कम हिम्मत आदमी, जो अपने घर वालों के अंदर बेहयाई देखे लेकिन उस पर राज़ी हो जाए, उस पर इनकार न करे। तो जो बेटी को देख रहा है कि गलत कपड़े पहनकर कॉलेज जा रही है, बेपर्दगी कर रही है और फिर चुप होता है, फ्रीडम ऑफ चॉइस है हर एक को, अपनी अपनी ज़िंदगी का हर इंसान मालिक है, बेगैरत आदमी है, अगर वो घर को आग लगाएगी तो चुप बैठेगा नहीं, उससे बुरा ही है। वो अपने ऊपर अगर आग डालती है ये कहेगा उसकी फ्रीडम है, नहीं वो कहे क्या कर रही है, उससे बुरा है वो बेपर्दा होना। तो आदमी अगर बच्चों में गलत बात देखता है और उस पर राज़ी हो जाता है, इनकार नहीं करता है, तो ये बहुत सख्त बात है। नंबर 9, बच्चों को निडर होने से बचाना। बच्चे अगर उनको छोड़ दिया जाए उनके हाल पर तो धीरे धीरे निडर हो जाते हैं, बदतमीज़ी करने लगते हैं, गलती करते हैं, उस पर कोई मुआखज़ा ना हो उनको ऐसा लगता है चलता है, उनको डर रहना चाहिए, बेडर भी नहीं होना चाहिए।
اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں علق الصوت حیث یراہ اہل البیت فانہ ادب لہم، گھر میں کوڑا ایسی جگہ ڈسپلے میں رکھو، لٹکا کے رکھو کہ سب کو دکھائی دے، کیوں؟ اس لیے کہ یہ ان کے اندر ادب پیدا کرے گا۔ مارو، یہاں نہیں کہا جا رہا کہ ہنٹر سے مارو سب کو، لیکن ایک چھڑی اگر لٹکی ہوئی ہے اور باپ کہے وہ دکھائی دے رہا ہے تو بچہ کہ ہاں دکھتا ہے، سیدھا ہو جا۔ تو اگر صرف یعنی کام بات سے چلنا چاہیے آپ کا، اور کبھی سال میں ایک بار وہ لاٹھی اترے اور اس کو یاد رہے، پھر بار بار جو مارنے کی عادت ڈالتے ہیں بچوں کو، اس سے بچے بولتے اس سے زیادہ آپ کیا کرنے والے، چلتا ہم کو، اس سے زیادہ کوئی تمہاری طاقت ہے، مار ڈالیں گے، پولیس پکڑ کے لے جائے گی، اتنا مارتے اب عادت ہو گئی مجھ کو، اس سے زیادہ آپ نہیں کر سکتے، آپ کی لمٹ معلوم ہے۔ یہ چیز نہیں آنا چاہیے، اس لیے کبھی تو بھی ایسا ہونا چاہیے، عام حالات میں ڈانٹ سے ہی بچہ سمجھنا چاہیے اگر غلطی کرتا ہے تو۔ اسی طرح سے دسویں چیز یہ ہے کہ بچے کو سزا میں ایسا معاملہ اس کے ساتھ نہیں ہونا چاہیے، ہر بات پہ آدمی مارتا ہے اور اتنا مارتا ہے کہ دواخانے میں پہنچا دیتا ہے۔ بہت سارے لوگ ایسے ہوتے ہیں، خاص طور سے شرابی قسم کے لوگ ہوتے ہیں یا جو بہت سائیکک قسم کے لوگ ہوتے ہیں، وہ پٹائی کرنا شروع کرتے ہیں، مار رہا مار رہا مار رہا، بچہ بے ہوش ہو گیا تو بھی مار رہا ہے اس کو، ایسے بھی لوگ ہوتے ہیں، ایسا نہیں ہونا چاہیے۔ ایسا کرنے سے نقصان ہو جائے گا، بچہ کچھ اس کو کم زیادہ ہو گیا، آنکھ پھوٹ گئی، اس کا پاؤں ٹوٹ گیا، فریکچر ہو گیا، کچھ بھی اس کو ہو گیا، تو اس کو ایسا لگے گا کہ ان کو میری فکر نہیں ہے، یہ اتنے سخت اتنے ظالم ہیں کہ میرے لیے اتنا بڑا نقصان کر سکتے ہیں۔ تو ایسی سزا بچوں کو نہیں دینا چاہیے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں ان اللہ یعذب الذین یعذبون الناس فی الدنیا، اللہ تعالیٰ ان لوگوں کو عذاب دے گا جو لوگوں کو دنیا میں عذاب دیتے ہیں، جو دنیا میں دوسروں کو عذاب دیتے ہیں اللہ ان کو عذاب دے گا۔ اسی طرح سے آپ نے فرمایا اتقوا الظلم فان الظلم ظلمات یوم القیامہ، ظلم سے بچو، اس لیے کہ قیامت کے دن ظلم اندھیریوں کی صورت میں آئے گا۔ تو یہ کچھ ہدایات ہیں جو بچوں کے سلسلے میں ہم کو یاد رکھنا چاہیے۔ اس کے علاوہ بہت ساری چیزیں ہیں جو علماء سے ہم پوچھ کے معلوم کر سکتے ہیں۔ یہ ایک بہت بڑی ذمہ داری ہے، بچے کو سنبھالنا صرف پیٹ میں نہیں ہے، گود میں نہیں ہے، اس کے بعد بھی ہے۔ لہٰذا بچوں کو اگر صحیح ڈھنگ سے ماں باپ تربیت کرتے ہیں، جسمانی اعتبار سے، اخلاقی اعتبار سے، دینی اعتبار سے، وہ بچے آخرت میں ان کی نجات کا ذریعہ بنیں گے۔ اور کون جانتا ہے، آپ دیکھیے امام بخاری بھی تو بچے تھے، صحابہ بچے تھے، کتنے لوگ ہیں آج ان کا نام لوگ لیتے ہیں، ان کی تربیت ان کے گھر والوں نے ایسی کی کہ وہ کتنے بڑے انسان بنے۔ آج بھی ان بچوں میں سے کون کل کیا بنے گا ہم نہیں جانتے ہیں، اگر صحیح ڈھنگ سے ان کی تربیت کی گئی، ان کی صلاحیت کو پیش نظر رکھ کر ان کو اور پروان چڑھایا گیا، کل کو یہ نہ جانے کتنا بڑا کام کریں گے جس سے قیامت تک کے لوگ فائدہ اٹھاتے رہیں گے۔ اس لیے ہمارے لیے بہت ضروری ہے کہ ہم اپنے بچوں کے بارے میں سنجیدہ ہوں، اس کو لائٹ نہ لیں، یہ بہت سیریس میٹر ہے، بہت اہم معاملہ ہے۔ اللہ رب العالمین ہم سب کو سمجھ عطا فرمائیں، اور جتنے بھی مسلمان ہیں ان سب کو اپنی اولاد کی تربیت کی فکر عطا فرمائیں۔ اقول قولی ھذا واستغفر لی ولکم۔